बिफोर स्टार्टिंग वुड लाइक टू आस्क यू फ्यू थिंग्स. इफ यू कैन जस्ट यू नो गिव अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट योर सेल्फ. व्हाट्स योर नेम अपार्ट फ्रॉम दैट योर बैकग्राउंड एंड देन हुज योर बेस्ट फ्रेंड. दीज थ्री थिंग्स यू नीड टू टेल एवरी वन एंड देन आई इंट्रोड्यूस माई सेल्फ देन वी विल स्टार्ट द क्लास. ओके या So, Abdul, can you please start with your introduction? Yes, as you already know, my name is Abdal. The correct pronunciation would be Abdal, not Abdal. Abdal, okay. I'm sorry. I'm sorry. That's all right, sir. So I am from Delhi and I did my graduation in biotechnology. From? From Chaudhary Charan Singh University, Meerut. Meerut. Okay. And Abdal, who is your best friend? I'm best friend of myself. Okay, great. So you are, as of now, you are in Meerut or in Delhi? I'm from Delhi, so I'm in Delhi now. Okay. Yeah, next, Vishakha, can you please introduce yourself? Hello, sir. Good afternoon. My name is Dr. Visakha, sir. I'm from Nepal. I have done my MBBS from Biratnagar. That is also in Nepal. It is a city in Nepal. Okay. And who is your best friend, Vishakha? Don't have any best friend, sir. Okay. Yeah, Dr. Shivam. Sir, good afternoon, sir. Sir, Good I'm afternoon. Shivam, sir, from Gurgaon, Okay. and I have completed my MBBS in 2019, and now working Okay. in Medanta as an MO. कौन And my से best फ्लोर friend, sorry sir, पे हो? sir, अभी मैं 9th फ्लोर पे हूँ. अच्छा, 9th फ्लोर पे हो. हाँ जी सर. And best friend is वो my ओके like आदित्य कुमार and he's my best friend from last 10 years. ग्रेट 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 ग्रेट. वहां पे जो मैनेजर है एमओडी, जो वहां पर है हमारे फ्लोर मैनेजर, आई थिंक वो है ऋतिका है. सर इसका तो आइडिया नहीं है मेरे को अभी. अच्छा, ऋतिका, यश, यश, रोहिणी मैडम, किसी को जानते हो आप? अब रोहिणी तो सर नाम सुना है मैंने काफी. और डॉक्टर सौरभ पटले. एंड डॉक्टर सौरभ का भी सुना है मैंने. अच्छा. एक अपर्णा अपर्णा भी है, अरुणा भी है, हाँ. काफी है. वो डिफरेंट डिफरेंट मतलब चेंज होते रहते हैं वो. ओके, चलो ठीक है, थैंक यू. हाँ जी. ओके, आई एम डॉक्टर अमनराज गुप्ता. आई एम वर्किंग फॉर राजीव गांधी कैंसर इंस्टीट्यूट दिल्ली फ्रॉम पास्ट 5 years एंड आई एम ऑल्सो विजिटिंग फैकल्टी टू एमिट यूनिवर्सिटी, मानव यूनिवर्सिटी, IHMR यूनिवर्सिटी एंड आई बीन एसोसिएटेड विद आर्थर फ्रॉम पास्ट 4 years एंड आई बीन टेकिंग लेक्चर्स ऑन द सेट सब्जेक्ट. Okay, so now the question is that why did I ask you about your best friend, right? So this has been a usual question which I've been asking from the students, because what I've realized over a period of time that management is something which honestly speaking works on common sense, right? And to teach common sense sometimes gets difficult because sometimes teaching common sense gets difficult. And trust me, majority of the people do not and unable to apply the common sense. Okay. Apart from that, you know, who can help you in building your common sense? You yourself. And the other thing your best friend is going to rescue from this is Google. Because for an administration, you are not you may not be able to find everything in books that in this situation what needs to be done, in that situation what can be done. You know, it is just a plethora of knowledge is there and can give you some idea. Google can give you some idea about that thing. Then you have to apply your common sense. You know, common sense get developed also with him.
बट गूगलिंग इज एन आर्ट एंड यू हैव टू गूगल एवरीथिंग. आई एम क्वाइट श्योर अभी तक आपने बहुत सारी चीजें जो पढ़ी होंगी मेडिसिन में भी, तो आप गूगल करके पढ़ते होंगे, ठीक है, देखते होंगे, जानते होंगे, अच्छा हाँ थोड़ा बहुत नॉलेज वहां से आ जाता होगा, isn't it? So from now onwards, सबका दोस्त जो है, सबका दोस्त जो है गूगल होना चाहिए, ठीक है? Yes sir. Okay. So now we'll move on. क्या हो गया? Yes. So basically, what we were supposed to study is कि हॉस्पिटल बेसिकली क्या सिनेरियो है, हॉस्पिटल के अंदर क्या चीजें हैं, ठीक है, थोड़ा थोड़ा मतलब बेसिक आइडिया हमको होना चाहिए. देन ओनली वी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि हमें कैसे आगे प्रोसीड करना है, ठीक है. सो प्लीज अंडरस्टैंड दैट हम अगर एक सुपर पावर नेशन बनने की, सुपर पावर बनने की बात करते हैं, ठीक है, तो उसके लिए हमको अपने सिटीजन्स पे रिलाई करना होगा, ठीक है. अब सिटीजन्स कैसे होने चाहिए? हेल्दी होने चाहिए. अगर वो हेल्दी नहीं होंगे तो, वो हेल्दी नहीं होंगे तो क्या होगा, क्या क्या प्रॉब्लम आएगी? कि भैया अगर वो बीमार होंगे तो भैया बीमार वर्कफोर्स से कैसे काम कराया जाएगा? तो वो क्वालिटी नहीं है, खबर नहीं आएगी, ठीक है. बीमार आदमी ऐसे ही काम करेगा. सबसे बड़ी बात हेल्थ केयर में ये आ जाती है बीमार आदमी के साथ में, कि बीमार आदमी तो आउट ऑफ वर्क है ही है, उसके साथ में जो घर में काम करने वाला है आदमी वो भी आउट ऑफ वर्क होता है, वो भी आउट ऑफ वर्क होता है, उसका भी टाइम कंज्यूम हो रहा है, उसका भी एवरीथिंग मतलब वो भी पैसे से भी परेशान है वो, ठीक है. तो इसका मतलब हेल्थ एक इतना इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट बन जाता है, हेल्थ केयर इतना इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट बन जाता है कि उसको अलग से पढ़ना समझना हमें चाहिए, ठीक है. देन ओनली वी कैन प्रोसीड, ठीक है. नाउ अटेंडेंट, देखो पेशेंट अपना पैसा लूज करेगा, आई थिंक कॉमन सेंस की बात है, अपना टाइम लूज करेगा, बट अटेंडेंट भी अपना पैसा लूज करता है और टाइम भी यूज करता है. मैं आपको एक स्टडी बताता हूँ, एक स्टडी के अकॉर्डिंगली इंडिया में लोग इतने वल्नरेबल हैं हेल्थ केयर को लेकर कि एक मेडिकल बिल अगर उनको आ जाए, उनके सर पे पड़ जाए, सो दे आर गोइंग टू बी पोस्ट इनटू द पॉवर्टी, वो गरीब हो जाएंगे, ठीक है, वो गरीब हो जाएंगे वो लोग. इसीलिए आई होप एवरीबॉडी इज कंफर्टेबल विद हिंदी. यस सर. या तो वो लोग गरीब हो जाएंगे, सिर्फ उनको एक मेडिकल बिल ऐसा मिल जाए, मतलब एक इनका मेडिकल का खर्चा हो जाए, एक बार वो हॉस्पिटल में एडमिट हो जाए तो वो एपीएल से बीपीएल में आ जाएंगे. दिस हैज बीन सीन इन वन ऑफ द स्टडीज कि इंडियन पॉपुलेशन इज सो वल्नरेबल. अब आपने देखा होगा कि आजकल हॉस्पिटल का खर्चा इज स्काई रॉकेटिंग. अगर किसी पेशेंट को 10 दिन के लिए हॉस्पिटलाइज कर दिया जाए तो उसका बिल आराम से, नहीं तो कम से कम 4-5 लाख रुपए आराम से बन जाएगा, बहुत आराम से, ठीक है. और 4-5 लाख रुपए लोगों की पूरी पूरे साल की इनकम होती है और वो 5 दिन के अंदर उनको सारा एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा, ठीक है. इसीलिए हेल्थ केयर को ऑर्गेनाइज करना, उसको सही से रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, कि मतलब उसको समझे, समझ के हमें फर्दर क्या एक्शंस, पॉलिसी एक्शंस लेने हैं, ताकि सरकार को क्या करना है, हमको क्या करना है, ताकि ताकि हम कैटास्ट्रोफिक हेल्थ केयर एक्सपेंडिचर से बच सके, ठीक है. जैसे सरकार को क्या करना है, जैसे सरकार अभी एक स्कीम लाई थी, कोई नाम बता सकता है मेरे को उसका, 2018 में एक स्कीम लाई थी, आयुष्मान भारत स्कीम. वेरी गुड, आयुष्मान भारत स्कीम लेके आई थी, ठीक है. सरकार ने तो ये काम कर दिया कि गरीबों के लिए 50 करोड़ पॉपुलेशन को 5 लाख तक का इंश्योरेंस दिला दिया, ठीक है. 11 करोड़ फैमिलीज को लगभग
लगभग 11 करोड़ फैमिलीज को उन्होंने उन्होंने हर फैमिली को 5 लाख का इंश्योरेंस दिला दिया। ठीक है, हमें इंडिविजुअल लेवल पे क्या करना है बताइए, इंडिविजुअल लेवल पे हमें क्या करना है? वेरी गुड, इंडिविजुअल लेवल पे हम हेल्थ इंश्योरेंस ले सकते हैं। ठीक है, अगर हम फॉर्मल सेक्टर में हैं, फॉर्मल सेक्टर जैसे मतलब कि इंडियन रेलवेज में मैं काम कर रहा हूँ, या फिर मैं एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के लिए काम कर रहा हूँ, या IOCL के लिए काम कर रहा हूँ, या BPCL के लिए काम कर रहा हूँ, तो ये सारी ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट की एक एक मैंडेशन होती है कि जो भी कंपनी के अंदर जितने भी एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं उन सबको इंश्योरेंस दिलाना, उनसे उनकी हेल्थ केयर का खर्चा जो है उस पर्टिकुलर हॉस्पिटल को उस पर्टिकुलर कंपनी की जिम्मेदारी होती है। तो इसीलिए आपने देखा होगा जैसे जैसे आई टॉक अबाउट मेदांता, ही इज इन मेदांता, तो ही विल रेट कई सारे CGHS के पेशेंट्स आते होंगे, एम आई राइट डॉक्टर शिवम? यस सर। तो CGHS के कई सारे पेशेंट्स आते होंगे, CGHS का मतलब क्या होता है सर? CGHS का सॉरी या प्लीज गो अहेड प्लीज। No sir, please sir. I thought you were asking. It's okay sir. Go ahead. Okay. तो मतलब CGHS सरकार भी, सरकार उनके ट्रीटमेंट का भी खर्चा देती है, लेकिन वो उन्हीं के लिए होता है CGHS जिन्होंने की सरकारी नौकरी की हुई होती है। ठीक है, उन्हीं को मिलता है, अदरवाइज हर किसी को नहीं मिलता है। अब जो लोग गरीब थे जो सरकारी नौकरी में नहीं है उनके लिए अब आयुष्मान भारत ले आए वो। ठीक है, और इंडिविजुअल लेवल पे हम क्या कर सकते हैं? हेल्थ इंश्योरेंस ले सकते हैं। कॉमन सेंस की बातें हैं इसमें, कुछ ऐसा नहीं है कि मतलब बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं। ये किस लिए? ताकि क्या है, हमारा हमारा जो देश है वो उसके लोग जो हैं वो हेल्दी रह सके, छोटी मोटी बीमारियों को टाइमली आइडेंटिफाई करके टाइमली उसका ट्रीटमेंट करा के टाइमली ठीक होके घर चले जाएं। ठीक है, जैसे कई क्या होता है इंडिया में, जैसे आई एम वर्किंग फॉर कैंसर इंस्टीट्यूट, तो कैंसर के बारे में बताता हूँ कि अधिकतर पेशेंट्स जो हमारे हॉस्पिटल में आते हैं वो एडवांस्ड कैंसर स्टेज में होते हैं, एडवांस्ड कैंसर स्टेज में होते हैं। होता क्या है, इससे वो ऑलरेडी Stage 3, Stage 4 पे पहुंच चुका है पेशेंट, तो क्या होता है चांसेस ऑफ सर्वाइवल गोज डाउन। जो आदमी बच सकता था वो बच नहीं पाया, क्यों? क्योंकि उसका वो ऑलरेडी एडवांस स्टेज में आया। तो इससे क्या हुआ? अच्छा, ये किस लिए हुआ कि एडवांस स्टेज में क्यों आया? दो रीजंस की वजह से। भाई सबसे बड़ा रीजन तो यह है इग्नोरेंस, कि हाँ चलो देख लेंगे। इंडिया में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इस बात की कि मतलब हाँ देख लेंगे, कल देख लेंगे, परसों दिखा लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। ठीक है, दूसरा वहां पे हॉस्पिटल्स ही नहीं है जहां पर दिखाना था। अब वो किसी को कोई रिमोट एरिया है, कोई झारखंड का रिमोट एरिया है, या छत्तीसगढ़ का रिमोट एरिया है, मध्य प्रदेश का रिमोट एरिया है, या उत्तर प्रदेश का कोई रिमोट एरिया है, वहां से उसको आना पड़ेगा किसी सिटी में, जैसे लखनऊ हो गया, रांची हो गया, ठीक है, भुवनेश्वर हो गया, इन सिटीज में जाना पड़ेगा। वहीं पे जाके अच्छे हॉस्पिटल्स होते हैं, ठीक है, और वहां पे जाके ट्रीटमेंट लेगा, और जब तक वो पहुंचेगा ऑलरेडी वो 3rd-4th stage पे पहुंच जाएगा, तो चांसेस ऑफ सर्वाइवल भी कम हो जाते हैं, और ऐसे में क्या होता है एक्सपेंडिचर भी ज्यादा होता है, पेशेंट भी नहीं बचता है। तो ये बहुत बहुत सारी बहुत कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। इसीलिए हॉस्पिटल जो है, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन और हेल्थ केयर एडमिनिस्ट्रेशन अपने आप में एक इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट बन जाता है हमको पढ़ने के लिए। ठीक है, और हमें इस इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट को बहुत डिटेल में समझना चाहिए, क्योंकि अगर हम एफिशिएंटली अपना हेल्थ केयर हॉस्पिटल मैनेज कर पाए, तो आप ये समझ लीजिए कि आप एक पेशेंट का बहुत सारा खर्चा बचा सकते हैं। ठीक है, टाइमली बहुत सारा। अब हम चीजों को धीरे धीरे करके समझेंगे, मैंने भी बहुत सारी बातें बता दी आपको कैसे ये सारी चीजें इंटररिलेटेड होती हैं, कैसे एक हॉस्पिटल का अगर एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन होगा तो कैसे वो पेशेंट का खर्चा बचा सकता है। ठीक है, तो वो सारी चीजें ही समझने के लिए आपने शायद इस कोर्स में एडमिशन लिया है, और वही हम समझेंगे। ठीक है, इज दिस क्लियर? शैल वी प्रोसीड? यस सर। ओके, नाउ
देयर इज समथिंग कॉल्ड हेल्थ, देयर इज समथिंग कॉल्ड हेल्थ केयर. कोई मुझे डिफरेंस बता सकता है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हेल्थ एंड हेल्थ केयर? काइंडली जितना आप रिस्पॉन्ड करेंगे उतना आपको भी बेहतर समझ में आएगा और मैं भी कुछ आपको ऐड कर पाऊंगा. ठीक है, कोई डिफरेंस बता सकते हैं व्हाट डू यू मीन बाय हेल्थ एंड हेल्थ केयर? सर, हेल्थ तो एक तरह की स्टेट हो गई हमारी, फिजिकल, मेंटल और सोशल स्टेट. और जो हेल्थ केयर हो गया वो मेजर्स होते हैं, चाहे वो प्रिवेंशन या फिर ट्रीटमेंट मेजर्स हो. अच्छा, और हेल्थ केयर? सर हेल्थ केयर वही बताया मैंने कि हेल्थ हो गई हमारी स्टेट, कि हम किस स्टेट में, फिजिकल, मेंटल और सोशल के, जो कि WHO ने बताया है. और हेल्थ केयर वो मेजर्स होते हैं जो हम लोग लेते हैं, चाहे अपने खुद के प्रिवेंशन के लिए हो डिजीजेस से, या फिर अगर डिजीज हो गई हो तो उसके ट्रीटमेंट के लिए जो हम लोग मेजर्स लेते हैं वो हेल्थ केयर में आ जाता है. अच्छा अच्छा, चलो ठीक है. एनीवन एल्स हु कैन ट्राई? अच्छा, आप में से आई एम क्वाइट श्योर आप में से कई लोगों ने कई तरह के कोर्सेज सुने होंगे. आपने एक सुना होगा मास्टर्स इन हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन, एक सुना होगा MBA इन हेल्थ केयर एडमिनिस्ट्रेशन, एक आपने सुना होगा मास्टर्स इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन, एक सुना होगा आपने मतलब MPhil इन हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन, एक सुना होगा MPhil इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन. कि क्या है ये, अलग अलग चीजें हैं ये, क्या है ये? आपने क्वाइट श्योर आपने बिफोर स्टार्टिंग दिस कोर्स, मतलब आपने स्टार्ट करने से पहले इन सब बातों के बारे में कई बार पढ़ा होगा, तो आपने कभी इनके बीच में डिफरेंस जानने और समझने की कोशिश करी? ये किसी को आइडिया है ये अलग अलग चीजें क्या होती हैं? आपने सुने ये अलग अलग कोर्सेस विशाखा, आपने सुने है कभी ये कोर्सेस डॉक्टर विशाखा? सर सुना है. तो आपने कभी डिफरेंस जानने की कोशिश करी उनके बीच? नॉट रियली. कोशिश भी करी थी सर, और एक ऑनलाइन अभी तो एक एग्जीक्यूटिव हेल्थ केयर मैनेजमेंट भी आई है. हां, एग्जीक्यूटिव हेल्थ केयर मैनेजमेंट भी होता है. तो ये आपने समझे, हेल्थ मैनेजमेंट, हेल्थ केयर मैनेजमेंट, हॉस्पिटल मैनेजमेंट, क्या ये तीनों एक ही चीज है या ये अलग अलग चीजें हैं? हेल्थ केयर मैनेजमेंट जो होता है वो पर्सनली मतलब एक इंडिविजुअल को लेके होता है. जस्ट अ सेकंड प्लीज. हम ना अभी क्या करेंगे, हम डिफरेंस समझेंगे हेल्थ केयर हॉस्पिटल और डिफरेंट कोर्सेज में, कि इन सब कोर्सेज में क्या अंतर है. क्योंकि ये मैं इसलिए बता रहा हूँ आउट ऑफ द वे जाके आपके, इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जब हमें ये पता होता है कि हम क्या और क्यों कर रहे हैं तो द प्रोबेबिलिटी ऑफ अंडरस्टैंडिंग द सेम थिंग विल गो अप. ठीक है, क्योंकि हम चीजों को बेहतर समझ सकते हैं जब हमें ये पता हो क्या और क्यों करते हैं. ठीक है, सो ये हेल्थ और हेल्थ केयर की डेफिनेशन है, मैं इसमें नहीं जाऊंगा, ये आप अपने आप पढ़ लेना. मैं नेक्स्ट स्लाइड आपको दिखाना चाहता हूँ. यस, नाउ कैन यू सी दिस स्लाइड, हेल्थ केयर वर्सेस हेल्थ? यस सर. अब एक बात बताइए, कॉमन सेंस से आप मुझे बताइए कि एक आदमी को हेल्दी रहने के लिए क्या क्या चाहिए. मतलब क्या आपका सर? एज ये हमारा हेल्थ का डिफिनेशन है, हेल्थ इज अ स्टेट ऑफ कंप्लीट फिजिकल, मेंटल एंड सोशल हेल्थ. तो एनवायरनमेंट हम लोग लाइक किसी पॉल्यूटेड सिटी में रहना, और देखिए
एक तो खाना हो गया, खाने के साथ ही पानी भी तो पियेंगे, ठीक है? तो पानी कैसे होंगे, गंदा पानी पी सकते हैं हम? नो, गंदा पानी पीने से क्या होगा, बीमारी रहेगी, वाटरबोर्न डिजीजेस होगी, वाटरबोर्न डिजीज हो जाएगी। तो हमें खाना भी चाहिए और साफ खाना चाहिए, तो इसका मतलब गंदा पानी ना हो, तो इसके लिए हमें क्या करना है, सैनिटेशन हमारा प्रॉपर होना चाहिए, गंदा पानी मतलब वाटर ट्रीटमेंट का होना चाहिए, प्रॉपर प्रॉपर चीजें होनी चाहिए, खाना अच्छा होगा, पानी प्रॉपर सैनिटेशन होना चाहिए, वरना अगर वही नालियों में पानी इकट्ठा होता रहेगा तो क्या होगा उससे, आप बताओ क्या होगा? Am I audible? Am I audible? Yes, sir, you're audible. Yeah, yeah. Please kindly interact with me so that we can understand better. Right? So, proper sanitation भी तो चाहिए हमको। क्या खाना, पानी और proper sanitation से ही हम healthy रहेंगे? और कुछ भी चाहिए healthy रहने के लिए? Sir, मैं exercise करनी होगी। Exercise करनी होगी, very good. वेरी गुड, फिजिकल एक्सरसाइज करनी होगी, चलो। क्या खाना पानी एक्सरसाइज और सैनिटेशन ही चाहिए, और कुछ भी चाहिए इसके अलावा? सर मैं प्रिवेंटिव मेजर्स भी लेने होंगे, अगर कहीं पे डिजीज का आउटब्रेक हुआ है तो हमें प्रिवेंटिव मेजर्स लेने होंगे, जैसे सर कोविड के टाइम में हमने सैनिट मास्क वगैरह था, वेरी गुड, मास्क वगैरह यूज किया था, यस सर, ठीक है, वेरी गुड, हां, और वेरी गुड, दैट्स हाउ इट इज, दैट्स हाउ इट इज गोइंग टू बी, यस, हां जी, फिर नेक्स्ट, मतलब बिल्कुल सही, यू आर राइट, आप और बताइए क्या, बस इस, अगर हम ये सब कर लेंगे तो हम हेल्दी रह लेंगे, और भी कुछ चाहिए होगा हमको, खाना खाने का पैसे भी चाहिए होंगे हमको, यस सर, पैसे चाहिए, एक्सरसाइज करने के लिए टाइम भी चाहिए होगा हमको, यस करेक्ट, यस सर, है ना, ये सारी चीजें, अब पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट भी चाहिए होगा, भाई दिल्ली वाले बोले तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ये, yes. पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट भी चाहिए होगा, अब पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट में एयर पोल्यूशन, नॉइज पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन तीनों चीजें हो गई, ठीक है, हमें हेल्दी रहने के लिए इतनी सारी चीजें चाहिए, ठीक है, इतनी सारी चीजें चाहिए, अब मुझे ये बात बताओ, क्या हमें ये सब चीजें मिल जाएंगी तो क्या हम उसके बाद भी कभी बीमार नहीं पड़ेंगे, मतलब अगर ये सब चीजें मिल जाए तो हम बीमार नहीं पड़ेंगे, इज इट अ पॉसिबिलिटी? नो सर, ये सब मिलने के बाद भी हम बीमार पड़ सकते हैं, है ना? यस सर, जब हम ये सब मिलने के बाद बीमार पड़ सकते हैं तो बीमारी से ठीक होने के लिए हमें क्या चाहिए, भाई ऐसा तो है नहीं कि भाई अब बीमार हो गए तो आदमी मरी जाएगा, ऐसा थोड़ा ना होता है, वो डॉक्टर के पास जाएगा, डॉक्टर ट्रीटमेंट वगैरह करेगा उसका, और उसके बाद वो ठीक होकर घर वापस आ जाएगा, तो इसका मतलब बीमारी से ठीक होने के लिए हमको क्या चाहिए, हेल्थ केयर चाहिए, तो आप समझिए, व्हेन वी आर टॉकिंग ऑफ हेल्थ, सो वी आर टॉकिंग ऑफ ऑल द एस्पेक्ट्स, व्हेन वी आर टॉकिंग ऑफ हेल्थ केयर, सो इट इज अ सबसेट ऑफ हेल्थ, इज दिस पॉइंट क्लियर विद एवरीवन और नॉट? यस सर, यस, ठीक है, ओके, नाउ नाउ वी हैव अंडरस्टूड कि भैया हेल्थ केयर इज अ सबसेट ऑफ हेल्थ, अगर मैं मास्टर्स इन हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन कर रहा हूँ सो आई हैव टू लुक फॉरवर्ड टू कि डाइट न्यूट्रिशन किस तरीके का होना चाहिए, ठीक है, आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू सैनिटेशन, आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू एक्सरसाइजेस, आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू पोल्यूशन फ्री एनवायरमेंट, सो अगर मैं इनसे रिलेटेड काम कर रहा हूँ, ठीक है, दैट मीन्स आई एम वर्किंग टूवर्ड्स हेल्थ, हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन, हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन में सारे एस्पेक्ट्स आते हैं, हेल्थ केयर भी आता है उसमें, नाउ अब मुझे एक बात बताइए, हेल्थ केयर, अगर मैं सिर्फ हेल्थ केयर की बात करूं तो हेल्थ केयर में क्या होगा, मतलब कोई आदमी बीमार हो गया उसके बाद क्या करेगा, बताओ, मैंने बताया कॉमन सेंस, हम वही अप्लाई करेंगे, बताइए, डॉक्टर को विजिट करेगा, वेरी गुड, डॉक्टर के पास जाएगा, डॉक्टर क्या करेगा, ट्रीटमेंट करेगा, मेडिसिंस प्रिस्क्राइब, ट्रीटमेंट नहीं, नहीं ट्रीटमेंट नहीं, अरे यार ऐसे ऐसे डायरेक्टली ट्रीटमेंट नहीं करेगा कोई डॉक्टर, क्योंकि मैं आ गया, अरे डायग्नोस डायग्नोस करवाएगा, वेरी गुड, डायग्नोसिस करेगा, डायग्नोसिस के लिए क्या चाहिए, उसको क्या करेगा, सर आपकी आवाज ब्रेक हो रही है, अच्छा, एम आई ऑडिबल नाउ,
मतलब क्या बोलते हैं डायग्नोसिस के लिए क्या करेगा वो डॉक्टर के पास? तो पेशेंट गया डॉक्टर के पास गया, ठीक है, कंसल्टेशन ली उसने। अब डॉक्टर कंसल्ट करने के बाद क्या करेगा? डायग्नोसिस बनाएगा। डायग्नोसिस कैसे बनाएगा वो? कॉमन सेंस बताओ मेरे को। पेशेंट के साइंस एंड सिम्टम्स, पेशेंट के साइंस एंड सिम्टम्स देखेगा, ठीक है, चलो साइंस साइंस एंड सिम्टम्स देखिए, और क्या करेगा? मेडिकल हिस्ट्री देखेगा। मेडिकल हिस्ट्री देखेगा और क्या करेगा? बस मेडिकल हिस्ट्री साइंस एंड सिम्टम्स ही डायग्नोसिस बन जाएगा। Others too also can participate. The lifestyle. नहीं brother, आप hospital में doctor के पास जाते हो, doctor आपको क्या direct treatment देता है? पहले diagnosis बनाएगा, diagnosis कैसे करके signs symptoms ही बना लेता है वो। Doctor Vishaka, can you please participate? Doctor Shivam. Pardon sir, please. Yeah, what I'm trying to say कि अगर कोई patient hospital में जाता है doctor को दिखाने के लिए, तो doctor डॉक्टर उसको मतलब पहले डायग्नोसिस बनाएगा, उसके बाद ही तो ट्रीटमेंट देगा। जब डायग्नोसिस कैसे बनाएगा वो सर? कंप्लेंट से और सब कुछ से। और सब कुछ क्या मतलब? लाइक लैब रिपोर्ट्स, वेरी गुड, इन्वेस्टिगेशंस, इन्वेस्टिगेशन से इन्वेस्टिगेशंस कराएगा, रेडियोलॉजी कराएगा, है ना? यस सर। उसके बाद डायग्नोसिस बनाने के बाद में वो क्या करेगा? ट्रीटमेंट सर, ट्रीटमेंट एडवाइस करेगा, ठीक है। और ट्रीटमेंट के लिए क्या होगा? ट्रीटमेंट के लिए यूजुअली मतलब या तो सर्जिकल ट्रीटमेंट करेगा, मेडिकल या सर्जिकल सर, मेडिकल ट्रीटमेंट करेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट में क्या होगा? दवाइयां खिलाएगा कुछ ना कुछ। यस सर। हाँ या ना? ठीक है। यस सर। और फिर पेशेंट जो है अपना मतलब ठीक होके वहां कहा चला जाएगा सर? घर पे चला जाएगा। अगर पेशेंट सीरियस है तो एडमिट हो जाएगा, नहीं है तो सर घर चला जाएगा। He will come back after like। हाँ नहीं मतलब वो उसी को बता रहा हूँ मैं आपको कि भाई या तो एडमिट होके उसने सारा ट्रीटमेंट वगैरह करा के अपने घर चला जाएगा, और घर जाते जाने से पहले हॉस्पिटल का बिल पे करके जाएगा। yes. आया ना? यस सर। ठीक है। अब देखो हम हेल्थ केयर के अंदर हमारी क्या क्या चीजें होती है। हमने हेल्थ केयर में क्या बात करी? डॉक्टर चाहिए हमको। डॉक्टर कहाँ बैठता है? हॉस्पिटल में बैठता है। तो हेल्थ केयर के अंदर पहला पार्ट क्या हो गया? हॉस्पिटल्स हो गया, राइट। दूसरा क्या हो गया? डायग्नोस्टिक्स। हमने कहा था ना दवाई वो पहले पहले टेस्ट वगैरह करेंगे। अब टेस्ट किस में होंगे? इक्विपमेंट्स में होंगे, है ना। उसके बाद क्या होगा? डॉक्टर ट्रीटमेंट देगा। ट्रीटमेंट में क्या होगा? दवाइयां लगेंगी, ठीक है। और उसके बाद जाने से पहले क्या होगा? बिल पे करके जाएगा अपना, ठीक है। तो वो इंश्योरेंस की बात हो गई फिर, है ना। और आजकल नई चीज चल रही है, टेलीमेडिसिन। टेलीमेडिसिन आजकल व्हाट्सएप पे चीजें ट्रीटमेंट चलता है ज्यादा, ठीक है। तो दैट इज कॉल्ड ऑल ऑफ देम। जैसे हमने हेल्थ में पढ़ा था, हेल्थ में ये सब मिलके, हेल्थ केयर, डाइट, एक्सरसाइज, एनवायरनमेंट, इनकम, टाइम, ये सब मिला के हेल्थ केयर बनता है, हेल्थ बनता है। ऐसे ही हॉस्पिटल, फार्मास्यूटिकल, डायग्नोस्टिक, मेडिकल इक्विपमेंट एंड सप्लाईज, मेडिकल इंश्योरेंस, टेलीमेडिसिन मिला के क्या बनता है? हेल्थ केयर। Now, is it clear with every one of you? Yes, sir. Any doubt? तो अगर मैं MBA in healthcare administration कर रहा हूँ, healthcare administration, तो इसका मतलब मुझे यहाँ hospitals में भी job मिल सकती है, pharmaceutical में मिल सकती है, diagnostics में भी मिल सकती है, medical equipment supplies में भी, insurance में भी, telemedicine में, मैं हर जगह काम कर सकता हूँ, ठीक है। पर मेजॉरिटी ऑफ द हेल्थ केयर जो मिलता है वो हॉस्पिटल्स में ही मिलता है, क्योंकि बाकी सब चीजें जो है ना नीचे वाली, फार्मास्यूटिकल, डायग्नोस्टिक, मेडिकल इक्विपमेंट, इंश्योरेंस, टेलीमेडिसिन, ये सब की सब कहां मिलती है? हॉस्पिटल के अंदर ही मिलता है, ठीक है। इसीलिए एक अलग से एक और कोर्स बना दिया जिसको कि बोल दिया है हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन, MBA इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन या MHA, मास्टर्स इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन। Now, is it clear with every one of you? Any doubt? Brother, so any doubt which we can discuss? No. Any doubt which we can discuss now? No.
कोई डाउट है? सब क्लियर हो गया आपको? यस सर, क्लियर है। ठीक है, तो नाउ वी हैव अंडरस्टूड द डिफरेंस बिटवीन हेल्थ हेल्थ केयर एंड हॉस्पिटल एंड नाउ वी हैव अंडरस्टूड द कोर्सेज आल्सो कि भाई कौन-कौन से कोर्सेज होते हैं। ठीक है, अब देखो तो हमने बात करी है हॉस्पिटल्स की। अब हॉस्पिटल्स कितने तरीके के होते हैं कोई बताएगा? प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी एंड क्वार्टरनरी। ओके, वो लेवल्स ऑफ केयर हो गया, लेवल्स ऑफ हेल्थ केयर हो गया। ठीक है, हॉस्पिटल्स पूछ रहा हूँ, हॉस्पिटल्स कितने तरीके के होते हैं? सर दो तरह के, गवर्नमेंट और प्राइवेट। ओके, गवर्नमेंट होते हैं हॉस्पिटल्स, प्राइवेट होते हैं और चैरिटेबल हॉस्पिटल्स भी होते हैं। यस सर। ठीक है, और कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स भी होते हैं। ठीक है, चार तरीके के हॉस्पिटल्स होकर हमने बात कर लिया, गवर्नमेंट हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल, चैरिटेबल हॉस्पिटल, कॉर्पोरेट हॉस्पिटल। ठीक है, अब हम बात करते हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की। गवर्नमेंट हॉस्पिटल का मतलब क्या होता है? तो जी कर रहे थे। हेलो, यस, गवर्नमेंट हॉस्पिटल का मतलब क्या होता है? इट इज रन बाय गवर्नमेंट, ओनरशिप रहती है वो स्टेट या गवर्नमेंट। हाँ, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट या तो स्टेट गवर्नमेंट। वेरी गुड, तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल भी तीन तरीके के होते हैं। एक जो सेंट्रल गवर्नमेंट चलाती है जैसे एम्स, ठीक है, एक जो कि स्टेट गवर्नमेंट चलाती है जैसे सफदरजंग हॉस्पिटल, जो कि स्टेट गवर्नमेंट का हॉस्पिटल है, दिल्ली गवर्नमेंट का हॉस्पिटल है। और तीसरा हॉस्पिटल कौन सा हो गया? तीसरा हो गया म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का हॉस्पिटल, जैसे एमसीडी का हॉस्पिटल, जग परवेश चंद हॉस्पिटल। समझ आ रही है आपको बात? म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली भी, जैसे म्युनिसिपल मुंबई में है बीएमसी, नगर कॉर्पोरेशन जो अपने हॉस्पिटल चलाती है। अल्टीमेटली कॉर्पोरेशन भी होती कौन है? गवर्नमेंट ही होती है, एक तरह की लोकल गवर्नमेंट है वो। ठीक है, सो गवर्नमेंट हॉस्पिटल तीन तरह के समझ लिए, स्टेट गवर्नमेंट चलाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट चलाती है और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन चलाती है। ठीक है, दूसरा प्राइवेट हॉस्पिटल। प्राइवेट हॉस्पिटल का मतलब क्या होता है? एनीवन, कौन चलाता है प्राइवेट हॉस्पिटल को? It belongs to individual, any individual. डॉक्टर अमन राज गुप्ता का मन करे कल हॉस्पिटल खोलने का, वो कल खोल सकते हैं और वो चला सकते हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल हो गया। ठीक है, कोई भी चला सकता है उसको, प्राइवेट हॉस्पिटल को। अब अगर प्रॉफिट होता है इस प्राइवेट हॉस्पिटल को तो किसको जाएगा प्रॉफिट? ओनर को। ओनर को, ओनर कौन हूं मैं? समझ में आ गई बात? नाउ द नेक्स्ट हॉस्पिटल इज चैरिटेबल हॉस्पिटल। को बता सकता है व्हाट इज अ चैरिटेबल हॉस्पिटल? कि वेरियस कोई भी आदमी इसमें चैरिटी कर सकता है और वो कम्युनिटी के लिए फ्री में ही सर्विसेज प्रोवाइड करती है। चलिए ठीक है, तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, राजीव गांधी कैंसर इंस्टीट्यूट इज अ चैरिटेबल हॉस्पिटल। ठीक है, एंड वी डू नॉट प्रोवाइड फ्री सर्विसेज। ठीक है, कभी किसी से जानिएगा कि कितना एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट होता है। ठीक है, तो इसका मतलब चैरिटी तो कोई कर नहीं रहा है, तो फिर चैरिटेबल हॉस्पिटल क्यों बोल रहे हैं उसको हम? चलिए हम कॉर्पोरेट हॉस्पिटल की बात करते हैं, हम कॉर्पोरेट हॉस्पिटल की बात करते हैं, फिर वापस आके चैरिटेबल की बात करते हैं। कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स कौन से हॉस्पिटल्स होते हैं, मतलब कोई नाम बता सकता है कॉर्पोरेट हॉस्पिटल का, ये क्या होते हैं ये? मेदांता, अपोलो, सतीश। वेरी गुड, मेदांता, अपोलो, ये कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स हैं। फोर्टिस कॉर्पोरेट हॉस्पिटल है। ठीक है, क्लाउड नाइन फोर्टिस वो है कॉर्पोरेट हॉस्पिटल, कॉर्पोरेट हॉस्पिटल है। तो आपको कैसे पता है कॉर्पोरेट हॉस्पिटल है ये? क्या करते हैं ये ऐसा जो ये कॉर्पोरेट बन गए, और मैंने अपने अमन राज गुप्ता का एक हॉस्पिटल बना रखा है उसको एक कॉर्पोरेट हॉस्पिटल नहीं बोल रहे हैं? मेरा भी एक 500 बेड का मेरा खुद का हॉस्पिटल है। समझ में आ रही है आपको बात मेरी? 500 नहीं, मतलब 2000 बेड्स का मेरा अपना खुद का हॉस्पिटल है। ठीक है, तो आपने उसको कॉर्पोरेट क्यों बोला और मेरे हॉस्पिटल को कॉर्पोरेट क्यों नहीं बोला? मेरा आपने प्राइवेट बोला और उसको कॉर्पोरेट बोला, तो क्या डिफरेंस है कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में और प्राइवेट हॉस्पिटल में? लार्ज स्केल में। तो लार्ज स्केल में तो कह रहा हूँ मेरा भी 2000 बेड का है
मेरा अंतर तो 1500 का ही है, बल्कि मेरे से छोटा ही है मेरा अंतर। ओके, आंसर इज वेरी सिंपल। एनी हॉस्पिटल विच इज रजिस्टर्ड अंडर कंपनीज एक्ट, कंपनीज एक्ट 1956 अमेंडेड इन 2013 के अंडर अगर कोई रजिस्टर्ड होता है हॉस्पिटल तो उसको कॉर्पोरेट हॉस्पिटल बोलते हैं, कॉर्पोरेट। समझ में आ गई बात? तो इसका मतलब प्राइवेट हॉस्पिटल का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, होता है उसका भी रजिस्ट्रेशन होता है, क्लिनिकल एस्टैब्लिशमेंट रेगुलेशन एक्ट के अकॉर्डिंग होता है, ठीक है। तो इसका मतलब उस हॉस्पिटल का ओनर कौन था, जो मेरा हॉस्पिटल था उसका ओनर कौन था? इंडिविजुअल था, मैं ही था, है ना। तो इस कंपनी मतलब इस मेदांता हॉस्पिटल का ओनर कौन है बताओ? इंडिविजुअल वो भी तो इंडिविजुअल ही है, बट वो कंपनी। अच्छा नहीं, अब समझो क्या होता है कंपनीज एक्ट में, क्या होता है मतलब कई सारे लोग मिलकर एक कंपनी बनाते हैं, पैसा डालते हैं साथ में और एक कंपनी बनाते हैं। अब क्या है, ये लोग साइड हो गए, अब ये कंपनी काम कर रही है, कंपनी अपने बिहाफ पे अग्रीमेंट्स करती है, कंपनी अपने बिहाफ पे हॉस्पिटल चलाती है, कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन बन गया, कंपनी एक ऐसे आर्टिफिशियल पर्सन बन गया जिससे टैक्स भी लिया जाएगा और सब कुछ टैक्स भी लिया जाएगा, और वो प्रॉफिट जो भी प्रॉफिट कमाएगी, जो भी प्रॉफिट कमाएगी वो सारा प्रॉफिट जो है जिसने भी मतलब हॉस्पिटल को बनाने में शेयर होल्डर्स को पैसे दे दी, जो भी प्रॉफिट होगा, सपोज करो मेदांता से एक मतलब 1000 करोड़ का फायदा होता है, तो जितने भी शेयर होल्डर्स हैं इन सब शेयर होल्डर्स को पैसे मिल जाएंगे, ठीक है। अगर नुकसान में गई तो कौन गई? कंपनी। जबकि मेरे हॉस्पिटल में ओनर मैं हूं तो सारा नुकसान मेरा ही होगा। अगर कल को नुकसान में जाने के बाद में कंपनी अपने बिहाफ पे पैसे उठाएगी मेरे हॉस्पिटल में, प्राइवेट हॉस्पिटल में, मुझे लोगों से जाके लोन लेना पड़ रहा था कि आप मुझे लोन दे दो, और अगर नहीं चुकाया मैंने लोन तो उसका उसकी भरपाई कौन करेगा, उस लोन की भरपाई कौन करेगा? अगर मैं लोन नहीं चुका पाया तो मैं ही भरपाई करूंगा उसकी। जबकि कंपनी में ऐसा नहीं होगा, कंपनी के अंदर जो भी नुकसान होगा वो कंपनी का होगा, जो भी कंपनी के एसेट्स हैं। जैसे सपोज करो मेदांता हॉस्पिटल ने और 3 हॉस्पिटल्स खोली और नुकसान में चली जाती हो सपोजिटली, तो इसका मतलब बाकी सब एसेट्स को बेचकर उसका जो भी उसके जिस भी आदमी ने उस कंपनी को पैसा दिया है वो उसके बाकी एसेट्स बेचकर वहां से पैसे निकाल देगा, लेकिन शेयर होल्डर्स से कुछ नहीं कहेगा वो कि भैया तुम्हारी कंपनी दी है, तुम शेयर होल्डर उस कंपनी के, तो तुम अपनी पर्सनल वेल्थ में से निकाल के दो पैसे, कोई ऐसा नहीं बोलेगा उनको। सर एक्सक्यूज मी थोड़ी, या प्लीज सर, ये जो कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स होती है तो बेसिकली इसमें शेयर होल्डर्स होते हैं, एक इंडिविजुअल का नहीं होता ये? हाँ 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 बिल्कुल, शेयर होल्डर्स होते कई सारे। अब क्या होता है, अब होता देखो प्रैक्टिकली, देखो थ्योरेटिकली यही होता है, प्रैक्टिकली थोड़ा दूसरा हो जाता है। प्रैक्टिकली हो जाता है कि एक आदमी के पास बहुत सारे शेयर होते हैं, 80% कंपनी के शेयर उसके पास ही होते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने बताया आपको, अगर लोन लिया जाएगा तो उस एक आदमी के नाम पे नहीं लिया जाएगा लोन, कंपनी के नाम पे लोन लिया जाएगा, कंपनी को लोन दिया जाएगा। समझ आ रही है आपको बात? यस सर, ठीक है। अगर नुकसान होता है, अगर कंपनी का नुकसान होता है तो कंपनी को अपने एसेट से चुकाना पड़ेगा। जबकि मेरे हॉस्पिटल में मैं ओनर हूं हॉस्पिटल का, तो मेरे हॉस्पिटल में जो नुकसान होगा वो मेरी पर्सनल वेल्थ से लिया जाएगा। समझ में आ रही है बात आपको? कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा ये अंतर होता है कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में और प्राइवेट हॉस्पिटल में, ठीक है। अब जैसे जैसे मेदांता की बात करते हैं, अभी रिसेंटली आपको शायद पता हो तो मेदांता ने अपने आईपीओ लॉन्च कर दिया। आईपीओ पता है किसी को क्या होता है? यस सर। क्या सर? इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग्स होते हैं, इसमें लोगों को मौका दिया जाता है शेयर होल्डर। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो अब क्या है, जैसे जैसे मेदांता हॉस्पिटल ने कहा
कि भाई हमारा हमारे पास में 100 शेयर्स हैं, ठीक है। अब एक शेयर की कीमत है 10 करोड़ रुपए, कोई भी आए आदमी भी, एक शेयर की कीमत है 200 करोड़ रुपए, एक शेयर की कीमत है, कोई भी आए 200 करोड़ रुपए दे कंपनी को, कंपनी को, कंपनी को 200 करोड़ दे और एक शेयर ले ले, ठीक है, समझ में आ रही है बात आपको। इसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। इसमें क्या कर रहे हैं हम, बेसिकली पब्लिक के पास, कंपनी जो है, कंपनी इंडिविजुअल कोई नहीं, कंपनी जो है पब्लिक के पास जा रही है, कह रही है, हाथ फैला रही है कि मुझे पैसे दे दो, ठीक है, ताकि मैं, अभी मेरा गुड़गांव में हॉस्पिटल है, मैं एक हॉस्पिटल उत्तराखंड में भी खोलना चाहती हूँ, मैं एक हॉस्पिटल गुजरात में भी खोलना चाहती हूँ, कंपनी बोल रही है ये बात, इंडिविजुअल्स नहीं बोल रहे हैं। तो वो पैसे लेने के लिए बाहर मार्केट में चली गई कि भैया आप मुझे पैसे दे दो। तो क्या हुआ, जिस जिस आदमी ने जितने जितने शेयर्स खरीदे उनको उतने परसेंट की, उतने परसेंट के वो शेयर होल्डर बन गए, उतने परसेंट के वो शेयर होल्डर्स बन गए सबके सब। अब क्या है कि अब कॉमन सेंस की बात है कि एक शेयर अगर 200 करोड़ का होगा तो आम आदमी तो खरीद ही नहीं सकता, वो तो फिर कोई बड़ा बिजनेसमैन ही खरीद सकता है। तो इन्होंने क्या करा, 100 करोड़ शेयर निकाल दिए, 100 करोड़ शेयर निकाल दिए, ठीक है, 100 करोड़। अब 2 रुपए में कोई भी आए और आके एक शेयर ले जाए, तो एक चलता फिरता आदमी, मेरे जैसा आदमी भी जाके 2 रुपए का, जो चल 100 शेयर ले लो, इसके 200 रुपए के शेयर्स ले लिए मैंने, समझ आ गई बात आपको। तो मैं कितना परसेंट का, अब उतना ही मेरी परसेंटेज कम हो गई मेरी, ठीक है। तो इस तरह से चलने वाले हॉस्पिटल्स को, जो कंपनीज एक्ट पे रजिस्टर्ड होते हैं, उनको बोलते हैं हम कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स। आप कोई डाउट है तो बताइए मुझको, समझ आ गई बात। थोड़ा सा और समझने की कोशिश करते हैं कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स को। कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में प्रॉफिट जनरेट होता है। प्रॉफिट जनरेट होने का क्या मतलब है, प्रॉफिट इज इक्वल्स टू, प्रॉफिट इज इक्वल्स टू, प्रॉफिट क्या होता है, प्रॉफिट इज इक्वल टू, हाँ बताओ बताओ, बड़ी सिंपल सी बात है, तो बचपन में पढ़ी होगी आपने, प्रॉफिट इज इक्वल्स टू जो भी एक्सपेंसेस हुए हैं उससे माइनस करके जो भी रेवेन्यू आ रहा है वो प्रॉफिट है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सिंपल सी बात है, इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, आई माइनस ई, इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, और जितना प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट को, प्रॉफिट किसके पास जाएगा, वो कंपनी के पास, कंपनी के पास में। अब कंपनी को क्या लगा कि भाई मेरे जितने शेयर होल्डर्स हैं मैं उन्हें कुछ कुछ पैसे दे दूं, भाई उनको भी तो लगना चाहिए ना, उन्होंने उन्होंने शुरुआत करी, शुरू में मुझे बनाने में हेल्प करी, तो मैं भी उनको पैसे वापस कर दूं कुछ। तो उसको क्या बोलेंगे, जो प्रॉफिट का कुछ, मतलब सपोज करो मेदांता को 100 करोड़ का प्रॉफिट हुआ, तो मेदांता ने क्या करा, 50 करोड़ अपने पास में रख लिए कंपनी के पास में, कि भाई बाद में हमारे किसी काम में आएंगे पैसे। बाकी 50 करोड़ को उन्होंने अपने शेयर होल्डर्स पे पैसे बांट दिए कि भैया तुमने 10% शेयर लिए हुए थे मेरी कंपनी के, लो 50 करोड़ का 10% 5 करोड़ रुपए तुम ले लो, तुमने मेरी कंपनी के 5 करोड़ शेयर, 5% शेयर लिए हुए थे, तो लो 2.5 करोड़ रुपए लो, ऐसे करके, समझ में आ गया, इनकम माइनस एक्सपेंडिचर। और जो वो शेयर होल्डर्स को पैसे दे रहे हैं अपने प्रॉफिट का कुछ परसेंटेज दे रहे हैं, उसको बोलते हैं डिविडेंड। इज दिस गेटिंग क्लियर, आ रहा है समझ में, उसी को डिविडेंड बोलते हैं। चलिए अब हमने बहुत सारी बात कर ली कॉर्पोरेट हॉस्पिटल के बारे में, अब हम बात करते हैं किसके बारे में, चैरिटेबल हॉस्पिटल्स में। चैरिटेबल हॉस्पिटल जैसे कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड थे, ऐसे ही चैरिटेबल हॉस्पिटल जो है सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट में, सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट में रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है, समझ में आ गई बात। जैसे कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में प्रॉफिट जनरेट होता है, वैसे ही चैरिटेबल हॉस्पिटल्स में प्रॉफिट जनरेट नहीं होता,
वहां पर जनरेट होता है सरप्लस, सरप्लस। ओके तो सर जैसे प्रॉफिट इज इक्वल टू इनकम माइनस एक्सपेंडिचर आपने बताया, तो सरप्लस इज इक्वल टू व्हाट? कोई आंसर दे सकता है इस बात का? सरप्लस इज इक्वल टू व्हाट? प्रॉफिट इज इक्वल टू इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, देन सरप्लस इज इक्वल टू चैरिटी माइनस एक्सपेंसेस। नहीं नहीं नहीं, सो सरप्लस इज इक्वल टू इनकम माइनस एक्सपेंडिचर। अभी सर आपने बोला प्रॉफिट इज इक्वल टू इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, आप बोल रहे हो सरप्लस इज इक्वल टू इनकम माइनस एक्सपेंडिचर। हाँ जी, सरप्लस इज ऑल्सो कॉल्ड इनकम माइनस एक्सपेंडिचर। मतलब बेसिकली ये प्रॉफिट ही होता है, अगर वो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन में जनरेट होता है तो उसको हम सरप्लस बोलते हैं, और अगर कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशन में होता है, कंपनीज एक्ट में जो रजिस्टर्ड होता है उसमें होता है, उसे प्रॉफिट बोलते हैं। ठीक है, अब एक स्पेशल बात है सरप्लस के साथ में, इसीलिए इसे सरप्लस बोलते हैं, सरप्लस हैज टू बी री इन्वेस्टेड इन टू द सेम बिजनेस। जैसे क्या है, कोई भी चैरिटेबल हॉस्पिटल जैसे माइनस राजीव गांधी कैंसर इंस्टीट्यूट, वो जो भी सरप्लस जनरेट करते हैं इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, जो भी पैसा बचता है उनका, वो उनको उसी हॉस्पिटल में ही इन्वेस्ट करना है। जैसे मैं आपको बताता हूं, वेर आर हॉस्पिटल केम इन टू बींग, तो वो 150 बेडेड हॉस्पिटल था, धीरे धीरे उसका सरप्लस जनरेट हुआ तो उसको 300 बेड का एक्सपेंड कर दिया, धीरे धीरे करके और सरप्लस जनरेट हुआ, तो हमने क्या करा, एक आपके आपके कॉलेज के पास में एक हॉस्पिटल है राजीव नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट, सॉरी नेशनल चेस्ट इंस्टीट्यूट, उस हॉस्पिटल को हमने एक्वायर कर लिया और उसका नाम है राजीव गांधी कैंसर इंस्टीट्यूट नीतिबाग, नीतिबाग में हॉस्पिटल है। ठीक है, उसके बाद में फिर पैसे जनरेट हुए तो फिर मतलब क्या करा, तो हमने अपने अपने जो पुराना हॉस्पिटल था उसको 300 से बढ़ाकर 500 बेड का कर दिया, और अभी जस्ट हमने वो कंप्लीट किया है। तो इसमें ये कंपल्शन होती है कि उस सरप्लस को आपको री इन्वेस्ट करना है सेम बिजनेस में। इज दिस क्लियर नाउ द डिफरेंस बिटवीन गवर्नमेंट हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल, कॉर्पोरेट हॉस्पिटल एंड चैरिटेबल हॉस्पिटल? यस सर। ठीक है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हमने तीन तरह के हॉस्पिटल्स की बात करी, हमने गवर्नमेंट में भी कि हमारे पास में एक स्टेट गवर्नमेंट हॉस्पिटल, एक सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, और एक हाँ म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का हॉस्पिटल है। दूसरा क्या हो गया, प्राइवेट हॉस्पिटल कोई भी एड़ा आएगा अपना पैसा लगाएगा और अपना आउटपुट देगा। ठीक है, तीसरा हो गया कॉर्पोरेट हॉस्पिटल जो कि कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड होता है। चौथा हो गया, चौथा कौन सा हो गया, चौथा हो गया चैरिटेबल हॉस्पिटल जिसमें कि सरप्लस जनरेट होता है, द मनी हैज टू बी रीइन्वेस्टेड इनटू द सेम बिजनेस। आई रिक्वेस्ट यू, काफी ना शोर हो रहा है इसमें, किसी के इसमें शोर हो रहा है, काइंडली सी कि किस म्यूट कर लो अपने आप को। हाँ जी ठीक है, ओके तो अब एक नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आप गूगल करो एक चीज को, लिस्ट ऑफ चैरिटेबल हॉस्पिटल्स इन इंडिया, ठीक है, और लिस्ट ऑफ कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स इन इंडिया। अब देखो एक बार लिस्ट गूगल करो, आई एम गिविंग यू 5 मिनट्स, हम 3:10 पे मिलेंगे, 5 मिनट के अंदर गूगल करके बताओ मेरे को, ठीक है, आप 5 मिनट में गूगल करके बताइए मेरे को, लिस्ट ऑफ चैरिटेबल हॉस्पिटल कौन से नंबर में ज्यादा है, चैरिटेबल हॉस्पिटल ज्यादा है या कॉर्पोरेट हॉस्पिटल ज्यादा है?
सर आई थिंक कॉर्पोरेट जा रहे हैं। Am I audible? Am I audible? Have you googled it out? Yes, am I audible? Yes, sir. Yes. Yeah, please. Have you googled it out that how many charitable hospitals we have, how many corporate hospitals we have? Number में कौन ज्यादा लगा आपको देखने में? सर नंबर में चैरिटेबल ज्यादा लग रहे हैं। क्यों? एक बात बताओ। प्रॉफिट कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में मिलता है और ज्यादा खोले हुए हैं चैरिटेबल हॉस्पिटल, ऐसा क्यों? कुछ तो गड़बड़ाया भाई। सर मुझे कॉर्पोरेट ज्यादा लग रहे हैं। अरे भाई कॉर्पोरेट बहुत कम होते हैं, नाम पे गिना सकते हैं, मैक्स, फोर्टिस, मेदांता, ठीक है, क्लाउड नाइन, बहुत ही कम। चैरिटेबल हॉस्पिटल बहुत होते हैं।
याद रखना बात, ऐसे तो पता नहीं कितने चैरिटेबल आपको गली गली में खुले मिल जाएंगे चैरिटेबल हॉस्पिटल। प्राइवेट हॉस्पिटल आपको ऐसे ही मिल सकते हैं। ऐसा क्यों? जबकि उसमें प्रॉफिट तो कुछ होता ही नहीं, उसमें तो सरप्लस होता है और जो कि उसमें उन्हें उसी बिजनेस में डालना होता है। सर आई थिंक ऐसा इसलिए क्योंकि चैरिटेबल हॉस्पिटल्स के लिए गवर्नमेंट की कुछ स्कीम्स होती हैं जो उससे उनका फायदा होता है। वेरी गुड, कौन सी स्कीम्स हो सकती हैं? जैसे सो वन थिंग इज कि उन्हें टैक्स में कई जगह छोटी छोटी एग्जेम्पशंस मिलती हैं, ठीक है, पर टैक्स में एग्जेम्पशन तो चैरिटेबल ट्रस्ट को मिलेगा, उससे ट्रस्ट को टैक्स में रिबेट मिलने से सरप्लस बढ़ेगा, और सरप्लस बढ़ेगा तो क्या होगा, उस दैट हैज टू बी रीइन्वेस्टेड इन द सेम बिजनेस। समझ आ गई आपको बात मेरी? तो कोई फायदा तो हुआ ही नहीं इस बात का। आप समझ पा रहे मैं क्या बताना चाह रहा हूं आपको? जी सर। है ना भाई, टैक्स अगर कम हुआ तो सरप्लस इंक्रीज हो जाएगा उनका, इनकम कम हुई एक्सपेंडिचर कम हुआ, इनकम ज्यादा हुई एक्सपेंडिचर कम हुआ तो उनका सरप्लस इंक्रीज हुआ। अब सरप्लस को तो सेम ही बिजनेस में लगाना है, फिर भी चैरिटेबल हॉस्पिटल्स क्यों बढ़ रहे हैं? मतलब इंडिविजुअल जिन लोगों ने वो ट्रस्ट बनाया है, जो चैरिटी बनाए चैरिटेबल ट्रस्ट बनाया है, उनको तो इंडिविजुअली कुछ फायदा हो नहीं रहा है, तो वो क्यों खोले बैठे हैं? कुछ तो गड़बड़ है भाई। आप लॉजिक समझ पा रहे हैं मैं क्या बताना चाह रहा हूं आपको? जी सर, जी सर। तो क्यों खोल रहे हो चैरिटेबल हॉस्पिटल्स, क्यों खोल रहे हैं दादा? एनीवन हु कैन गिव इट अ ट्राई? डॉक्टर विशाखा? नो सर, नो आइडिया। ओके, अब आप ध्यान से सुनना, प्रॉफिट इज इक्वल्स टू इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, सरप्लस इज इक्वल्स टू expenditure. Common sense के जब ज़्यादा profit आएगा, for a charitable hospital, the organization is looking forward to increasing the income and yes, increasing the expenditures. Both of them. They want to increase both of them. कैसे? For an example, I'll give you a charitable hospital, जो अच्छा खासा बड़ा charitable hospital है, ठीक है? वो क्या करता है कि भाई किसी को जाकर के उसने जाकर के मतलब हॉस्पिटल में डेली 500 उसने एक लॉन्ड्री सर्विस किसी को आउटसोर्स की है, लॉन्ड्री तो डेली वहां से 500 किलो कपड़े जाते हैं धुलने के लिए। अब जो आदमी जो जो उस सर्विस को प्रोवाइड कर रहा है कंपनी, वो भी कोई आदमी होगा, है ना? तो वो जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है उसके लिए पूछते हैं कितने पैसे लोगे? वो कहता है सर मैं लूंगा 35 रुपए पर किलो के हिसाब से। तो कहता है कि 35 नहीं लोगे आप 40 लोगे, ठीक है? अब समझ में आ गया आपको? Yes, sir. Can you please repeat? वो कहता है कि 35 रुपए पर किलो आपको कपड़े धोने के लिए नहीं लेने हैं, आपको लेने हैं 40 रुपए पर केजी के साथ। ओके सर, समझ में आ गया? बाकी 500 रुपए एक्स्ट्रा कहाँ जाएंगे? जो उसको आउटसोर्स करवा रहा है उसके जेब में, आउटसोर्स वाले की जेब में जाएंगे। तो आउटसोर्स वाले की जेब से निकल के कहाँ जाएंगे फिर? वो जिन्होंने उसको वो कॉन्ट्रैक्ट दिया है। बस समझ गए आप कैसे? यस सर। उधर हमने टैक्स भी बचा लिया और इधर विदाउट इंक्रीजिंग माई इनकम कैश पैसे भी आ गए मेरे पास में। यस सर, समझ आ गया? यस सर। बैंक के रूल्स चलते हैं,
दैट्स व्हाई इतने सारे चैरिटेबल हॉस्पिटल खुलते हैं और वो इसीलिए खुलते हैं। ओवरऑल इंडिविजुअल जिसने चैरिटेबल ट्रस्ट शुरू करा है उसको तो कोई फायदा ही नहीं होता उससे। अगर वो कॉर्पोरेट हॉस्पिटल खोलता है तो उसका तो काम ही है कि इनकम बढ़ाओ इसको लेकर कम से कम, ठीक है। पर जो कॉर्पोरेट हॉस्पिटल की इनकम होगी, कॉर्पोरेट हॉस्पिटल से जो शेयर होल्डर्स को इनकम होगी वो सरकार की नजर में भी तो आएगी। आपकी ओवरऑल पर्सनल वेल्थ भी तो इंक्रीज कर रही है। इसलिए आपने कई जगह देखा होगा कि बहुत सारे नोट जो है, नोट मतलब कैश पैसा, कई लोगों के पास बहुत सारा कैश पैसा होता है, वो इसी वजह से ही होता है उनके पास। ब्लैक मनी ऐसे एक्युमुलेट हो जाती है, ठीक है। नाउ आर वी ऑल क्लियर विद ऑल काइंड्स ऑफ हॉस्पिटल्स, कौन कौन से हॉस्पिटल्स होते हैं, कितने तरीके के हॉस्पिटल्स हो जाते हैं, क्योंकि ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग इज वेरी मच इंपॉर्टेंट। Just tell me one thing, आपकी फर्स्ट क्लास है क्या एमएचए की? एमएचए की सेकंड क्लास है सर। अच्छा, अभी हमने दो ही बार अटेंड करी क्लासेस। लास्ट टाइम कई क्लासेस हो चुकी हैं। कई क्लासेस हो। फर्स्ट सेमेस्टर है। यस सर। अच्छा, है आपका ये फर्स्ट सेमेस्टर ही, लेकिन ये सब्जेक्ट आप दूसरा पढ़ रहे हो। आपकी क्लासेस कब से स्टार्ट हुई थी? सो मैंने तो लेट एडमिशन करवाई है, तो मेरा ये सेकंड क्लास थी। ओके, आपका सेकंड क्लास है। चलिए, ठीक है। तो अभी देखिए, अभी मतलब क्लासेस तो आती रहेंगी, सो वी विल कीप इंटरैक्टिंग। ओके, सो नाउ वी हैड टुडे वी हैड अ ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ टिल नाउ वी हैव अ ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाट इज हेल्थ, what is healthcare, what all includes in healthcare, and what are hospitals and types of hospitals, and we have understood them in very detail. Okay. Now, we'll see pharmaceutical companies, आपको पता ही होंगे कितने करेगी, मतलब करेगी क्या, मतलब कई सारी pharmaceutical companies होती हैं, diagnostic companies होती हैं, जैसे आप महाजन इमेजिंग सेंटर हो गया, डायग्नोस्टिक हो गया वो सिंपल, लाल पैथ लैब हो गया वो भी डायग्नोस्टिक्स हो गया एक तरह का, है ना, ये स्टैंडअलोन डायग्नोस्टिक्स हैं ये, है ना। और मेडिकल इक्विपमेंट, आपको पता होगा कई सारे इक्विपमेंट्स मैन्युफैक्चर होते भी हैं इंडिया में। देयर इज वन थिंग व्हिच इज कॉल्ड आंध्र प्रदेश मेडिटेक जोन, 2016 में बना था ये, एक 200 एकड़ की जमीन को अलग से निकाल के रख दिया और वहां पर सिर्फ मेडिकल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग का ही काम होता है आंध्र प्रदेश में। उसको बोलते हैं AMTZ, आंध्र प्रदेश मेडिटेक जोन, और वहां पे ये सीटी स्कैन, MRI, वेंटिलेटर वगैरह, कोविड के टाइम पे भर भर के वेंटिलेटर बना के दिए थे आंध्र प्रदेश मेडिटेक जोन में कोविड के टाइम पे, और ये 2016 में ओपन किया गया था इंडिया में, ठीक है। मेडिकल इंश्योरेंस, इंश्योरेंस समझ में आता है आपको, व्हाट डू वी मीन बाय, व्हाट डू वी अंडरस्टैंड बाय इंश्योरेंस? टीपीए क्या होता है, इंश्योरेंस क्या होता है, ठीक है, ये समझ में आता है आपको? IRDA क्या चीज है, TPA क्या चीज है, इंश्योरेंस क्या चीज है, इंश्योर्ड क्या चीज है, हॉस्पिटल क्या चीज है इसमें? सर थोड़ा बहुत आइडिया है बस। ओके, यू वांट टू अंडरस्टैंड दिस? आई कैन यस सर। ओके, हम आराम से समझेंगे इसको एग्जांपल के साथ में। देखो, एक क्या इंश्योरेंस कंपनी, एक इंश्योरेंस कंपनी एक आदमी के पास गई, उसने उससे बोला, एक बड़े हट्टे कट्टे आदमी के पास में गई, उससे बोला कि तुम मुझे 10,000 रुपए दो और मैं तुमसे एक साल का कॉन्ट्रैक्ट कर लूंगा, मेरा और तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट हो गया कि अगर आप कभी बीमार पड़ते हो तो उसका 5,00,000 तक का खर्चा मैं उठाऊंगा, ठीक है। तो कट्टा कट्टा आदमी बोलेगा चल ठीक है, 10,000 रुपए की बात है, 10,000 रुपए दे देता हूँ और एक साल कॉन्ट्रैक्ट है, इनकेस अगर मैं मार पड़ गया तो भाई मेरा 5,00,000 तक का खर्चा कौन देगा? इंश्योरेंस कंपनी देगी, ठीक है। पर अब इंश्योरेंस कंपनी वाला जो है अपने दिल पे हाथ रख के बैठा हुआ है कि कहीं पूरे साल में अगर एक बार बीमार पड़ गया तो मिले तो 10,000 है, जाएंगे 5,00,000 तक,
ठीक है, तो उसने ये सोचा कि यार जैसे मैंने इसको पटा लिया ऐसे ही मैं 500 लोगों को और पटा लूं, ठीक है, और सबसे 10,000 रुपए ले लूं, ठीक है, 500 लोगों को पटा के मैं 10,000 रुपए ले लेता हूं। तो वो सारे पैसे उसने ले लिए, कितने होगा उसके पास में समवेयर अराउंड 50 लाख रुपए हो गए लगभग, तो उसके 50 लाख रुपए हो गए। अब उसको ये है मन में कि यार 500 लोगों में से अगर अगर 10 लोग तक बीमार हो जाते हैं और उनका 5 लाख तक का खर्चा आता है तो मैं बेयर कर सकता हूं, ठीक है, तो उसको बोले पूलिंग ऑफ रिस्क बोलते हैं। तो इंश्योरेंस कंपनी ने क्या किया, 500 लोगों को इंश्योरेंस दे दिया और कहा कि आप मुझे 10,000 रुपए प्रीमियम दो, मैं आपका अगर हॉस्पिटल का खर्चा 5 लाख तक का होगा तो मैं उठाऊंगा, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनी वो खर्चा उठाएगी। अब क्या है कि इंश्योरेंस कंपनी को लगा कि यार मैंने 50 लाख रुपए कमा ले तो लिए इनसे, तो मैं एक काम और करती हूँ कि भाई ये तो पैसा पड़ा पड़ा मतलब वैल्यू उसकी कम होती जाएगी, तो उसने क्या करा, उसने FD में डाल दिया, उसने उस पैसे को कहाँ डाल दिया, स्टॉक मार्केट में कर दिया, ताकि क्या ज्यादा से ज्यादा रिटर्न मिल सके। तो एक तो खाली पैसा जो है 50 लाख बैंकों में डाल के अपने आप 52 लाख 53 लाख को ऐसे ही हो गया वो एक साल के अंदर, ठीक है। अब सपोज करो अगर 4-5 लोग ही बीमार पड़े जिनका 5 लाख तक का खर्चा है तो 20 लाख रुपए उनका खर्चा हुआ, 55 लाख रुपए उन्होंने बनाए थे, फिर भी उन्हें 35 लाख का फायदा हो गया, ठीक है, ये समझ में आ गया, ये हो गया इंश्योरेंस। इसको बोलते हैं पूलिंग ऑफ रिस्क। पूलिंग ऑफ रिस्क मतलब हर आदमी ने अपने रिस्क को पूल कर दिया, मतलब एक जगह लाके इकट्ठा कर दिया अपने रिस्क को और थोड़ा थोड़ा सबने लाके इकट्ठा कर दिया। अब क्या है, सारे तो 500 लोग बीमार नहीं पड़ेंगे फॉर ऑब्वियस रीजंस, 500 लोग बीमार नहीं पड़ेंगे सारे के सारे, तो कम ही पड़ेंगे बीमार, तो है ना, 2-4-5 ही पड़ते हैं। अच्छा, अब क्या हुआ, पहले क्या होता था कि भाई इंश्योरेंस कंपनी और मतलब इनका क्या बोलते हैं इसका, वो इंडिविजुअल जो आदमी था, आदमी का इंश्योरेंस कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट था। अब वो आदमी हॉस्पिटल जाता था, हॉस्पिटल जाके ट्रीटमेंट लेता था, वहां का सारे बिल्स लेता था, फिर घर ठीक होने के बाद में आके वो सारे बिल्स इंश्योरेंस कंपनी को देता था और देने के बाद में वो सारा चेकिंग करते थे और उसके बाद में उसको उसके अकाउंट में पैसे डालते, ठीक है। तो लोगों को लगा कि भाई मतलब कुछ बेहतर होना चाहिए, इसमें तो हमारा झंझट हो जाता है, एक बार तो अपनी जेब से पैसा देना ही पड़ता है, ठीक है। तो उन्होंने क्या करा कि अब हॉस्पिटल वाले की बात बोलने लगे कि भाई आप ये झंझट मत करो, कौन सा झंझट, कि TPA ना, मतलब आप ये झंझट मत करो, आपके बिहाफ पे ये झंझट हम मोल लेते हैं कि हम अपने बिहाफ पे ही क्या बोलते हैं सारे आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेज देंगे, सारे बिल्स वगैरह भेज देंगे इंश्योरेंस कंपनी को और आपके बिहाफ पे हम पैसे क्लेम कर लेंगे और वो हमारे अकाउंट में सीधा पैसे डाल दें, आपको एकदम से अपनी जेब से निकाल के देने की जरूरत नहीं पड़ेगी और बाद में चक्कर भी नहीं काटने पड़ेंगे आपको उनके। तो ये बात लोगों को समझ में आई, उनको सही लगा, तो अब ये काम ना हॉस्पिटल्स करने लगे, हॉस्पिटल्स अपने बिहाफ पे करने लगे, ये हॉस्पिटल्स पैसा देते थे उनको क्या बोलते हैं मतलब इंश्योरेंस कम बिल्स और बुल्स वगैरह सब देते थे इंश्योरेंस कंपनी को, इंश्योरेंस कंपनी फिर उनके उनके बिहाफ के पैसे जो है उनके अकाउंट में डायरेक्ट ले देते। तो इससे क्या हुआ, कैशलेस ट्रीटमेंट हो गया शुरू, कैशलेस। अब क्या हुआ, हर आदमी को ये लगा कि यार अगर कैशलेस ही है तो यार मैं भी ले लूं, क्योंकि एकदम से किसी को जेब से तो देने नहीं पड़ेंगे, चलो बाद में मिल जाएंगे, लेकिन एक बार तो दे, अगर 10 लाख रुपए का बिल आया उसके बाद सारी 10 लाख रुपए नहीं हुए तो कैसे करेगा भाई, तो कहेगा ट्रीटमेंट ही नहीं करा रहा भाई, तो अल्टीमेटली बात तो वही की वही रह गई, है ना। तो उन्होंने क्या करा कि कैशलेस, तो और लोग भी लेने लगे इंश्योरेंस कंपनी इंश्योरेंस को। अब जैसे जैसे नंबर ऑफ इंश्योरेंस जो है बढ़ने लगे, एम आई ऑडिबल, जैसे जैसे इंश्योरेंस इंश्योर्ड पर्सन लोग आके इंश्योरेंस लेने लगे जैसे, तो थोड़ा सा लालच आ गया इंश्योरेंस कंपनी के मन में
वो क्या करने लगा कि हॉस्पिटल से जो क्लेम आया था उसको रिजेक्ट करने लगा कि आपने तो ये बताया नहीं पहले, आपने तो ये नहीं करा, आपने तो ऐसा नहीं करा, ये पॉलिसी में नहीं है, ये पॉलिसी में फलाना नहीं है, इकलाना नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, कह करके उन्होंने इंश्योरेंस के क्लेम को रिजेक्ट करने लगे। तो इससे एक आदमी को बहुत गुस्सा आ गया, वो थी सरकार। सरकार को गुस्सा आया कि यार एक तो एक आदमी ने सारा जो है इंश्योरेंस का पैसा भरा, और तुम जब पैसे की पेमेंट की बारी आती है तुम कहते हो ये क्लॉज ये क्लॉज वो क्लॉज वो क्लॉज दिखा करके उसका क्लेम रिजेक्ट कर देते हो, ये तो सही नहीं है आपकी बात। तो वो क्या करता है, इंश्योरेंस कंपनी जो है, तो सरकार ने बीच में एक ऑर्गेनाइजेशन लिया है जिसका नाम था IRDA, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी। अब क्या था कि अगर किसी का क्लेम रिजेक्ट होता है तो IRDA को DA को आके बता दें, IRDA अपने आप उस इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर एक्शन ले लेगी। ठीक है, तो चलो कुछ टाइम ऐसे चलता रहा। उसके बाद में उन्हें लगा कि यार हम अपने ऊपर झंझट क्यों ले सारी चीजें, IRDA को लगा। तो उन्होंने एक चीज बना दी जिसको बोलते हैं TPA, थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर। थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर क्या काम करता है, दो लोग, जैसे मतलब क्या है, पेशेंट गया हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल ने बिल इंश्योरेंस कंपनी को ना देकर अब थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर TPA की कंपनी को दिया। TPA का काम क्या है कि TPA जो है थर्ड पार्टी, वो हॉस्पिटल से सारे डॉक्यूमेंट्स लेगा, बिल्स लेगा, और उसको देखेगा इंश्योरेंस की पॉलिसी के बैकड्रॉप में कि भाई इस पॉलिसी में जो जो लिखा है उस हिसाब से चीजें हैं कि नहीं है, और इस पॉलिसी अगर पॉलिसी के हिसाब से है तो वो क्या करेगा, TPA बोलेगा इंश्योरेंस कंपनी को कि भाई तुम इस हॉस्पिटल को इतने पैसे दे दो। आ रही है बात आपको समझ में, कि इंश्योरेंस कंपनी TPA बोलेगा इंश्योरेंस कंपनी को कि आपने पॉलिसी ली थी उसके हिसाब से आपको इस हॉस्पिटल को इतने पैसे देने हैं, बिकॉज ये पेशेंट के डॉक्यूमेंट्स आए थे, इसका बिल आया था, वो मैंने चेक किया है और मुझे सब कुछ पॉलिसी के अकॉर्डिंग लगा है, तो आप इनको 3 लाख रुपए का जो इनका बिल है आप पे कर दीजिए। ठीक है, ये आया था टू कर्ब द अननेसेसरी जो एक्सपेंडिचर्स जो बढ़ रहे थे उनके, उनको सॉरी जो क्लेम रिजेक्ट हो रहे थे उसको कर्व करने के। ठीक है, अब हॉस्पिटल वालों ने एक डेडिकेटेड अपने यहां पर स्टाफ बैठा के रख दिया जिसका दिन रात यही काम होता है, उसे बोलते हैं TPA हेल्प डेस्क। TPA हेल्प डेस्क, ये जो मैंने स्टोरी सुनाई आपको पूरी, ये समझ में आ गई आपको अच्छे से या कुछ डाउट है इसमें? आ गई सर। नहीं सर, कोई डाउट किसी चीज में? समझ में आया आपको कि इंश्योरेंस कंपनी, देखो इसमें मैंने बहुत सारी चीजें छोटी मोटी आपको तोड़ मोड़ के भी बताई है ताकि आपको समझ में आ जाए, बेसिक चीजें मोटा मोटा समझ में आ जाए आपको। ठीक है, छोटा मोटा मतलब चीजें मैंने तोड़ी मोड़ी मतलब थोड़ा सा बेंट भी किया है मैंने, पर बेसिकली आपको समझ में आना चाहिए मोटा मोटा यही बातें हैं सर। एनी डाउट? TPA क्या होता है, इंश्योरेंस कंपनी क्या होती है, इंश्योर्ड कौन होता है, हॉस्पिटल क्या है, IRDA क्या है? ठीक है, अब होता यह है इसमें कि TPA जो होते हैं TPAs, वो सारे के सारे TPAs जो हैं, मतलब एक TPA जो होता है थर्ड पार्टी, मतलब एक कंपनी बनाई हुई है, जैसे मैंने मेडिएटर असिस्ट TPA बनाया हुआ है, अब इस TPA के पास में कई सारे अलग अलग इंश्योरेंस कंपनी का काम होता है कि वो अपोलो मनुज कह रहा है कि तुम मेरा भी ले लो, SDFC कह रहा है कि मेरा भी काम ले लो,
और वो क्लेम्स प्रोसेसिंग करते हैं। क्लेम्स प्रोसेसिंग मतलब जो बिल भेजा, चेक करना उनको सब कुछ ठीक है कि नहीं है, क्या है, उस हिसाब से वो काम करते हैं। और वो करने के बाद में इंश्योरेंस कंपनी को बोलते हैं कि इस हॉस्पिटल को इतना पैसा दे दो आप, तो वो देते हैं। कोई भी चीज अगर नहीं समझ में आई हो, एनीथिंग, शैल वी प्रोसीड देन? यस सर। सर एक डाउट है। हां या प्लीज टेल मी। सर मैंने कई छोटे हॉस्पिटल्स में भी पीजी का स्टाफ देखा है, तो वो लोग भी है, वो लोग जो इंश्योरेंस के पॉलिसी उसे पूरा गो थ्रू करते हैं और फिर हॉस्पिटल का जो बिल आया है उससे मैच करते हैं। नहीं मतलब हॉस्पिटल के अंदर ऐसा कोई बैठा होता है, वो तो होते ही, वो तो मैंने बताया ना पीपीए। अब हॉस्पिटल में डेडिकेटेड स्टाफ बिठाया होता है जो सब काम करता है वो। ओके सर, ठीक है सर। ये स्पेसिफिकली पीपीए होते ही हॉस्पिटल। हेलो हाँ जी जी बताइए सर। ये जो टीपीए होती है हॉस्पिटल अपना स्टाफ वो करता है या फिर इंश्योरेंस कंपनी बिठाती है? सुनो, देखो मैंने क्या बताया, बिल किसको भेजना है? इंश्योरेंस। बिल किसको भेजना है, किसको, कौन भेजेगा बिल? हॉस्पिटल को भेजना है, तो वो स्टाफ हॉस्पिटल का ही होता है, ठीक है। उस जो स्टाफ होता है, वो जो जगह होती है, जो रूम होता है, उसको बोलते हैं टीपीए हेल्प डेस्क। उसका नाम टीपीए हेल्प डेस्क होता है, ठीक है। वो इंश्योरेंस कंपनी नहीं बैठाती है, टीपीए नहीं बैठाती है, वो हॉस्पिटल बैठाता है। इज दिस क्लियर? स्टाफ हॉस्पिटल का, अगर वो स्टाफ हॉस्पिटल का होता है तो फिर उसे थर्ड पार्टी क्यों बोलते हैं? अरे आप समझे नहीं, अभी अपने से इसका मतलब गड़बड़ हो गई आपको समझने में। देखो पहले क्या था, इंश्योरेंस कंपनी थी और एक आदमी जिसने इंश्योरेंस लिया था, ठीक है। फिर आया हॉस्पिटल की, हॉस्पिटल इंश्योरेंस कंपनी को उस आदमी का बिल भेजेगा और वो डायरेक्टली हॉस्पिटल के अकाउंट में पैसे दे देगा, ठीक है। फिर क्या हुआ, इसमें फ्रॉड होने लगा कि हॉस्पिटल बिल भेजता था इंश्योरेंस कंपनी को, लेकिन इंश्योरेंस कंपनी रिजेक्ट कर देती बार बार थी, ठीक है। तो इसलिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनी जिसका नाम है IRDA, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी, 1999 में बनी थी, ठीक है। उसका काम क्या था कि भाई अगर ऐसे कोई फ्रॉडबाजी करे तो उसको चेक करना और उसको पनिश करना, ठीक है, डराना धमकाना, मतलब बेसिकली काम था उनका। फिर क्या हुआ, IRDA को लगा कि यार मैं थोड़ा बड़ा काम करती हूँ, मैं सबके ऊपर मैं रूल्स पॉलिसीज वगैरह बनाती हूँ, ठीक है। उन्होंने बोला कि एक थर्ड पार्टी, एक और कंपनी लेके आओ, एक और कंपनी लेके आओ जिसका नाम है टीपीए, एक और कंपनी लेके आओ जो जिसका नाम है टीपीए, थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर, जो कि क्या होगा, इंश्योरेंस वाले आदमी का जो बिल जो हॉस्पिटल पहले इंश्योरेंस कंपनी को भेजता था, अब वो कंपनी को ना भेज के टीपीए को भेज दे, और टीपीए देखेगा कि भैया इसकी पॉलिसी के अकॉर्डिंगली क्या इसका मतलब, पॉलिसी के अकॉर्डिंग जितना भी इसका अमाउंट बनता है वो इंश्योरेंस कंपनी को बोलेगा कि भाई तुम हॉस्पिटल के अकाउंट में तरह जमा करा दो, ये अप्रूवल है, ये अप्रूव्ड है पैसे, ये पॉलिसी के अकॉर्डिंग है, ठीक है। टीपीए इसलिए हो गया, थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर इसलिए हो गया क्योंकि हॉस्पिटल और इंश्योरेंस कंपनी के जो बीच का ये जो कनेक्शन था, इसको थर्ड पार्टी हैंडल करेगी। थर्ड पार्टी मतलब थर्ड पार्टी एक अलग से कंपनी रिस्पॉन्सिबल करेगी, वो पर्टिकुलर इंश्योरेंस कंपनी अपने आप से बिल्स को नहीं चेक करेगी, ठीक है, वो करेगी टीपीए, थर्ड पार्टी करेगी उसको, और वो ही बताएगी इंश्योरेंस कंपनी को, बोलेगी कि भैया इस पेशेंट का बिल भरो, ठीक है, जो आपने इंश्योरेंस कंपनी मतलब पर्सन से आपने पैसे प्रीमियम के अकॉर्डिंग लिए थे, ठीक है। हॉस्पिटल के अंदर
अब क्योंकि सबके दिमाग में टीपीए टीपीए आ गया कि टीपीए टीपीए, तो हॉस्पिटल को पेशेंट पूछता है, तो पूछता है आपके यहाँ टीपीए है, ठीक है, तो वो टीपीए टीपीए करते रहते हैं, तो वो कहता है कि हम तो लोग समझते नहीं थे कि टीपीए क्या होता है, हॉस्पिटल का स्टाफ ज्यादातर नहीं समझता था क्योंकि बहुत ज्यादा पढ़े लिखे भी नहीं होते बहुत सारे, तो वो कहते थे कि नहीं नहीं है, तो उनसे बोला इंश्योरेंस है, हाँ इंश्योरेंस तो चलता है हमारे यहाँ, ठीक है, तो वो पहले उसी डिपार्टमेंट को इंश्योरेंस कोऑर्डिनेटर करके बोलते थे, बाद में क्योंकि वो टीपीए काम करने लगा तो टीपीए हेल्प, टीपीए हेल्प डेस्क, नाम टीपीए नहीं होता उनका, मतलब टीपीए हेल्प डेस्क, हेल्प डेस्क कि भाई आपका जो इंश्योरेंस है, इंश्योरेंस के कागज आप हॉस्पिटल के उस आदमी को दिखाओ, ठीक है, वो देखेगा आपके बिहाफ पे बिल जो आएगा वो बिल को प्रॉपरली मेल वेल करेंगे टू द टीपीए, टीपीए को बताएंगे कि भैया इस आदमी ने अपोलो एचडीएफसी अर्गो का इंश्योरेंस लिया हुआ है, इस पर्टिकुलर आदमी ने एचडीएफसी अर्गो का इंश्योरेंस लिया हुआ है, क्योंकि आप उनकी क्लेम्स प्रोसेसिंग करते हो, क्योंकि आपको आईआरटीए ने बोला है आप उनकी क्लेम्स प्रोसेसिंग करते हो, तो हम आपको बिल भेज रहे हैं, वो बिल को देखते हैं, पढ़ते हैं, पॉलिसी को पढ़ते हैं और अकॉर्डिंगली बिल को अप्रूव करके भेजते हैं, ठीक है, अब जब उन्होंने अप्रूव कर दिया तो फिर इंश्योरेंस कंपनी पैसा देती है हॉस्पिटल्स को, जिस भी हॉस्पिटल ने जितना भी अप्रूवल दिया उस हिसाब से उसको भेजते हैं। नाउ इज इट क्लियर नाउ कि किसको थर्ड पार्टी क्यों बोला जाता है? यस सर, यस सर, यस सर। Any doubt? No, sir. Okay. Now we have seen about okay. I think telemedicine तो आपको पता होगा या बताना है, बताना पड़ेगा इसको? सर पता है ये तो। चलो। I hope आपको समझ में आ रहा है सब कुछ। यस सर, काफी अच्छा। ओके, नाउ द नेक्स्ट थिंग इज लेवल्स ऑफ हेल्थ केयर। लेवल्स ऑफ हेल्थ केयर, प्राइमरी केयर, सेकेंडरी केयर, टर्शियरी केयर, क्वार्टरनरी केयर, ये हमने बात किया था। कोई मुझे बताएगा व्हाट डू मीन बाय प्राइमरी केयर? आपने पीएसएम में पढ़ा होगा, आपने व्हाट डू मीन बाय प्राइमरी केयर? प्राइमरी केयर में वैसे सर जो बेसिक हेल्थ केयर फैसिलिटीज होती हैं सर, जैसे कि फर्स्ट एड प्रोवाइड करना, वैक्सीनेशन प्रोग्राम्स और सर कम्युनिटी अवेयरनेस, ये सब का काम होता है सर प्राइमरी हेल्थ केयर में। ओके, गुड गुड। और बताओ विशाखा, बताओ आप बताओ। प्राइमरी हेल्थ केयर में हम लोग की लास्ट क्लास हुई थी, उसमें सर ने बताया था कि अप्रोप्रिएटनेस, एडिक्वेसी, अवेलेबिलिटी और फिजिबिलिटी, इसमें एसेंशियल हेल्थ केयर सभी आते हैं। और जैसे एक प्राइमरी हेल्थ केयर हुआ तो वहां पे एक मेडिकल ऑफिसर होता है, एक आयुष का मेडिकल ऑफिसर होता है, एक अकाउंटेंट होता है, एक फार्मासिस्ट होता है, एचए भी एक होता है, और भी कुछ चीजें थी सर। ओके, ये कवर करता है मतलब हिली एरिया और प्लेन एरिया में डिवाइडेड था पॉपुलेशन, ये प्लेन्स में 30,000 पॉपुलेशन को एक प्राइमरी हेल्थ केयर कवर करता है और हिली एरिया में 20,000 पॉपुलेशन को कवर करता है। तो आपके अनुसार प्राइमरी हेल्थ केयर जो है वो मुझे मेदांता में नहीं मिलेगा, बाय डेफिनेशन जो है ये तो अब्रॉड में यही होता है कि पेशेंट को जो सबसे बेसिक लेवल ऑफ केयर होता है वो प्राइमरी हेल्थ केयर में होता है, फिर वो
रेफर होके जाता है सेकेंडरी हेल्थ केयर में, लेकिन अपने इंडिया एशियन कंट्रीज में ये चीज नहीं है, कोई भी पेशेंट कहीं भी चला जाता है। ओके चलो, पहले तो आप दो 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 वर्ड्स में डिफरेंस समझे अच्छी तरह से। वन इज प्राइमरी हेल्थ केयर एंड अदर इज प्राइमरी हेल्थ सेंटर, ठीक है। प्राइमरी हेल्थ केयर, केयर का क्या मतलब है, जैसे कोई पेशेंट है उसकी उंगली में चोट लग गई हल्की सी, तो डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने उसे पट्टी उट्टी साफ सफाई करके उसकी पट्टी उट्टी कर दी, पट्टी उट्टी करके जा घर चला जा अपने, ठीक है। दिस इज कॉल्ड प्राइमरी हेल्थ केयर। डॉक्टर पेशेंट जो है डॉक्टर के पास गया कि जी मेरे को खांसी हो रही है, तो उसने खांसी के लिए दवाई लिखी और दवाई लेकर अपने घर आ गया, उसको क्या बोलेंगे, प्राइमरी हेल्थ केयर, केयर बोलेंगे उसको, ठीक है। अब क्या है, प्राइमरी हेल्थ केयर मिलता कहां पर है, कम्युनिटी लेवल, प्राइमरी हेल्थ, हाँ प्राइमरी हेल्थ केयर मिलता है प्राइमरी हेल्थ सेंटर में। तो सर आप बेवकूफ बना रहे हो हमको, प्राइमरी हेल्थ केयर तो ये सब चीजें तो हॉस्पिटल्स यहाँ पर भी होती है, ये तो कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में भी होती है जो चीजें, ठीक है, कि भाई अगर किसी को चोट वोट लग जाए तो फिर इमरजेंसी में जाके हॉस्पिटल की पट्टी उट्टी करा के अपने घर आ जाते हैं, वो तो वहां भी कर सकते हैं हम। तो इसका मतलब प्राइमरी हेल्थ केयर प्राइमरी हेल्थ सेंटर पे मिलता है, वो तो टर्शियरी हेल्थ केयर में भी मिलता है, मतलब टर्शियरी हेल्थ सेंटर में भी मिलता है, इतने बड़े हॉस्पिटल में मिलता है। हाँ जी बिल्कुल मिलता है, बिल्कुल मिलता है, प्राइमरी हेल्थ केयर प्राइमरी हेल्थ सेंटर पे तो मिलता ही मिलता है, सेकेंडरी हेल्थ सेंटर पे भी मिलता है और टर्शियरी हेल्थ केयर सेंटर पे भी मिलता है, बिकॉज हम बात कर रहे हैं प्राइमरी हेल्थ केयर की, केयर केयर की बात कर रहे हैं, ठीक है। नाउ व्हाट हैपेंड दैट, अब कोई ऐसा पेशेंट है जिसको सपोज करो डायरिया हो गया या डेंगू हो गया, ठीक है, अब क्या होगा, वो प्राइमरी हेल्थ सेंटर में जाएगा क्योंकि वहां पर ना तो बेड है, ना पेशेंट को लिटाने की फैसिलिटी है, ना 24 घंटे डॉक्टर है, ना कुछ है, ना कुछ है, ना कुछ है। तो ऐसे पेशेंट्स को एडमिट होने के लिए कहां जाना पड़ता है, कहां जाना पड़ता है, सेकेंडरी हेल्थ सेंटर पे, जो कि 15-20 बेडेड हॉस्पिटल होता है, ठीक है, 50 बेड भी हो सकता है, वहां पर 50 बेड हॉस्पिटल में होते हैं, वहां पर कहीं पर भी एडमिट हो जाता है, अपना ट्रीटमेंट लेता है और अपने घर जाता है। जब भी पेशेंट को एडमिट किया जाता है, ठीक है, जहां पर भी, ठीक है, वो एक तरह का सेकेंडरी हेल्थ केयर हो गया, मतलब पेशेंट को एडमिट करके ट्रीटमेंट करना पड़ा, 24 घंटे ज्यादा रहा पेशेंट हॉस्पिटल। अब क्या ये फोर्टिस हॉस्पिटल में हमको सेकेंडरी हेल्थ केयर मिल सकता है? यस सर, बिल्कुल मिल सकता है। क्या वहां पे डेंगू के पेशेंट एडमिट नहीं होते? बिल्कुल होते हैं। क्या डायरिया के पेशेंट एडमिट नहीं होते? बिल्कुल होते हैं, ठीक है। लेकिन ये वाले पेशेंट जो है सेकेंडरी हेल्थ सेंटर पर भी एडमिट हो सकते हैं, कुछ छोटा मोटा 50 बेडेड हॉस्पिटल है, ठीक है, क्योंकि हम दो वर्ड समझ रहे हैं डिफरेंस, केयर एंड सेंटर दोनों अलग अलग चीज। तीसरा होगा टर्शरी हेल्थ केयर, टर्शरी हेल्थ केयर जहां पर की हाई एंड डिजीज होती है। जैसे सेकेंडरी हेल्थ सेंटर में गया था, छोटे हॉस्पिटल में गया था, कोई कैंसर का पेशेंट आ जाए अगर, तो क्या किसी भी आम छोटे मोटे हॉस्पिटल में जाके एडमिट होकर ट्रीटमेंट ले सकता है वो? नो सर, ले सकता है, पर प्रॉब्लम ये है कि वहां पे वो डॉक्टर नहीं होगा, ऑन्कोलॉजिस्ट ही नहीं होगा, या अगर किसी को, हाँ, स्पेशलिस्ट नहीं होगा, तो उसको कहां जाना पड़ेगा, टर्शियरी हेल्थ केयर, बड़े एडवांस हॉस्पिटल में जाना पड़ेगा, उसको बोलते हैं टर्शियरी हेल्थ सेंटर। अब टर्शियरी हेल्थ सेंटर में प्राइमरी हेल्थ केयर, सेकेंडरी हेल्थ केयर, टर्शियरी हेल्थ केयर, तीनों चीजें मिलेंगी। सेकेंडरी हेल्थ केयर सेंटर में क्या क्या मिलेगा? प्राइमरी हेल्थ केयर और सेकेंडरी हेल्थ केयर। और प्राइमरी हेल्थ सेंटर में क्या मिलेगा? सिर्फ प्राइमरी हेल्थ केयर मिलेगा, ठीक है। ये कंसेप्ट आपको समझ में आया? यस सर, यस सर, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इसको कॉम्प्लेक्स करूंगा, थोड़ा सा, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आपको समझ में आ जाए। हमने समझ लिया प्राइमरी सेंटर और केयर में डिफरेंस,
अब क्या हुआ, सेंटर में प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर में क्या होने लगा कि जैसे ना कई सारी गवर्नमेंट की स्कीम्स चलती थी, जैसे कि फ्री में कॉन्डम्स डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, है ना, फ्री में आपको मतलब IFA टैबलेट्स प्रेग्नेंट वुमेन को दे रहे हैं, देनी होती थी, ठीक है। अब क्या था कि अगर कोई अब क्योंकि प्राइमरी हेल्थ सेंटर नंबर्स में ज्यादा है, मतलब अलग अलग छोटी छोटी जगहों पर है, ठीक है, तो अगर मुझे अपना सामान पहुंचाना है हर एक आदमी तक, जैसे IFA टैबलेट्स हो गया, ठीक है, फ्री कॉन्डम्स डिस्ट्रीब्यूट करने हैं, फ्री जो है हमें BP की दवाई देनी है सबको, फ्री TB की दवाई देनी है सबको, है ना। तो अब इंडिया में टर्शरी हेल्थ केयर सेंटर तो नंबर में बहुत कम है, लेकिन प्राइमरी हेल्थ सेंटर नंबर में बहुत ज्यादा है। टर्शरी हेल्थ केयर यूजुअली सिटीज में ही लोकेटेड है, कोई ऐसा तो है नहीं गांव में कोई हॉस्पिटल बना हुआ हो टर्शरी हेल्थ केयर का, ऐसा तो नहीं है, है ना। तो इसलिए क्या हुआ, टर्शरी हेल्थ केयर सेंटर सेंटर पे हर पेशेंट को अगर फ्री में कॉन्डम्स डिस्ट्रीब्यूट करे तो उसे टर्शरी हेल्थ केयर सेंटर आना पड़ेगा, मतलब 500 किलोमीटर दूर आएगा टर्शरी हेल्थ केयर से फ्री के कॉन्डम लेके जाएगा वो, ठीक है, वो तो डिफिकल्ट हो जाएगा। तो सरकार ने क्या करा, सरकार ने कहा ये सारे काम ना हम प्राइमरी हेल्थ सेंटर वालों को दे देते हैं, छोटे मोटे काम है, क्यों टर्शरी हेल्थ केयर सेंटर वालों को इन छोटे मोटे कामों के लिए, वो आएंगे भी नहीं इतनी दूर लेने के लिए, और इनको क्यों अननेसेसरी का काम इनको दे के रखे हम। तो उन्होंने क्या करा, छोटे छोटे काम करने शुरू कर दिए, जैसे कि यही फ्री की BP टैबलेट्स बेचना, वो करना, फ्री के एसेंशियल मेडिसिन देना, उन्हीं को दे दिया तुम ही करो, क्योंकि अगर प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स पे रहेंगी तो आप, क्योंकि आपके नंबर कहीं ज्यादा है और आप अलग अलग अंदर रिमोट एरियाज में भी हो आप, ठीक है, IFA टैबलेट्स देना, फ्री के कॉन्डम डिस्ट्रीब्यूट करना, ये काम उन्हें दे दिया, ठीक है। सो प्राइमरी हेल्थ सेंटर दो काम करने लगा, एक तो प्राइमरी हेल्थ केयर तो दे ही रहा था वो, और वहां पे एक आदमी बैठा दिया जो कि ये वाला एक्स्ट्रा काम और कर रहा था उनकी उसी इंफ्रास्ट्रक्चर में, उसी उनके हॉस्पिटल की बिल्डिंग में, छोटा सा जो क्लिनिक है उसी सेंटर में ही एक कमरा दे दिया उसको, कि भैया तू, उसको एक काम दे दिया कि तू जा हर महीने शहर से सरकार जो भी सामान दे रही है उसे उठा के ले आ और यहाँ पे सबको डिस्ट्रीब्यूट करता है। प्राइमरी हेल्थ सेंटर का ये एडिशनल काम और हो गया, ठीक है। ऐसे ही सेकेंडरी हेल्थ सेंटर, ऐसे टेस्ट, नाउ इज इट, आर यू एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट इज प्राइमरी हेल्थ केयर, सेकेंडरी हेल्थ केयर, टर्शियरी हेल्थ केयर, प्राइमरी हेल्थ सेंटर, सेकेंडरी हेल्थ केयर सेंटर एंड टर्शियरी हेल्थ सेंटर। Yes, sir. Any doubt? No, sir. Okay. Now there is one more term, quaternary care. ठीक है, इसको देख लो आप, क्योंकि ये बहुत ही experimental medicine, बहुत ये tertiary health care center से भी advanced stage होता है, बहुत ही आगे चल के वो काम कर रहा है, हमारा उतना मतलब नहीं है, क्योंकि हमें पहले ये समझना है प्राइमरी हेल्थ केयर, सेकेंडरी हेल्थ केयर, देन टर्शियरी हेल्थ केयर, ठीक है। टाइम क्या होगा, 3:51 चार बजने वाले, बोर तो नहीं हो रहे आप लोग, कहीं ऐसा लग रहा है कि क्या सर पढ़ा रहे हैं? नहीं सर, काफी इंटरेस्टिंग है। काफी इंटरेस्टिंग है, ओके। यार ये लैपटॉप में क्या इशू है? यस, तो ये हॉस्पिटल की डेफिनेशन है, आप देख लेना इसको, ठीक है। आई थिंक हम ना इसको नेक्स्ट क्लास में करेंगे, आपकी नेक्स्ट क्लास कब होगी? Next week, Sunday. अच्छा, Sunday ही होती है अपनी क्लास? Yes, sir. Saturday भी नहीं होती है अपनी क्लास? नहीं sir, Saturday नहीं होती. Only on Sundays. Yes, sir. अगर आप चाहें तो schedule करवा सकते हैं Saturday night को. अच्छा, Saturday night में करा सकते हैं. Yes, आप, are you working somewhere, Abdal? Yes, sir. I'm doing internship. From?
Sir, I am doing internship in college at different hospitals. In college? Quality. NABH. कहाँ पे कौन से हॉस्पिटल में काम कर रहे हो? सर मेरे डिफरेंट हॉस्पिटल्स हैं दिल्ली में, दिल्ली एनसीआर में. तो मतलब इसका मतलब कंसल्टेंसी के लिए काम कर रहे हो? यस सर, कंसल्टेंसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ मैं. तो अलग कौन सी कौन सी वही तो पूछ रहा हूँ. कौन सी क्वांटजो है? मार्वेलस. मार्वेलस है. ओके ओके ओके. तो आप एनएबीएच का काम लिखवाते हो वहां पर? यस सर. फुल एक्रेडिटेशन कराते हो या एंट्री लेवल? दोनों. अच्छा, चलो ठीक है. यू हैव माय नंबर, सो स्पीक टू मी बिकॉज वी आल्सो हैव आवर ओन कंसल्टेंसी. ठीक है, कोई. यस सर, ठीक है. ओके, एंड डॉक्टर विशाखा आप क्या करते हैं अभी? सर मैं मेडिकल ऑफिसर हूँ यहाँ पे काठमांडू में. अच्छा, काठमांडू में. यू आर इन द काठमांडू इटसेल्फ? यस सर. ओके ओके, चलिए ठीक है. आई होप क्लास आपको ठीक लगी, मतलब कोई दिक्कत तो नहीं थी? यस सर, क्लियर हो रही थी, कॉन्सेप्ट क्लियर हो रही थी. अच्छा, बाकी और कौन से तीन स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने जॉइन किया? आई थिंक वो तो चला ही गया बीच में. यस सर. हां, बाकी और दोनों ने क्लास क्यों नहीं जॉइन करी? चलो एनी हाउ, कोई बात नहीं. हम इसके बाद आगे स्टार्ट करेंगे, हम अपनी नेक्स्ट क्लास में देख लेंगे. जैसे भी आपका क्लास का शेड्यूल होगा, हम इसके हिसाब से हम क्लास शेड्यूल करा देंगे. ठीक है, इज दिस क्लियर? फिर हम यहीं से स्टार्ट करेंगे आगे. सर, आर यू गोइंग टू शेयर दिस पीपीटी इन ग्रुप? हाँ, वो मैं बाद में कर दूंगा. ओके सर. ओके, अगर कोई डाउट हो तो बता दो, देन वी कैन डिस्कस, अदरवाइज कैन क्लोज. सर, डाउट नहीं है, क्लियर है.